How many of you are actively present, please? Tell me in the chat section. I'm watching your chats. Good morning, Jatin. Good morning. Okay. Good morning, Suman. So let's just wait for a few minutes and then we will start. Okay. Let's just wait for 10. Let's start at 10. 10, 10. Let's start at 10, 10. Okay. Okay. I'm waiting for some other students to join.
हेलो एवरीवन, हेलो एवरीवन, इज माय वॉइस क्लियर टू यू ऑल और नॉट? प्लीज जस्ट टेल मी इन द चैट सेक्शन। ओके, गुड मॉर्निंग टू ऑल। इज माय वॉइस क्लियर टू यू ऑल और नॉट? प्लीज टेल मी इन द चैट सेक्शन। हेलो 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 पलक, माय वॉइस इज नॉट क्लियर। Okay, so today we are going to do a very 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 important question, that is Cardan's algorithm, and basically it's a part of arrays in DP. Okay, DP in arrays. Okay, so basically it's a question of DP, and it is a very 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 important algorithm. Basically it has been asked in a lot of interviews. Okay, so basically Cardan's algorithm is used to solve one question, that is maximum sum contiguous subarray. Okay, so we have to find a subarray which is having a maximum sum. So we have to find just the maximum sum. Okay, if I take this array as one subarray, so what is the sum? The sum is 4 plus 3, 7 minus 2, that is 5. So till now we have this. Okay, if we take the sum of this array, what is that sum? That is 6 plus 5, 11 plus 10. That is 21. So for this array, we have 21 sum. For this array, if I just take 6 plus 3, 9 plus 1, 10. So what is that sum? 10. If I just take this array, this whole part of the array. So what is the sum of this whole part? This whole part is 21 plus 10, that is 31 minus 11. That is 21 plus 10, that is 31 minus 11, that is 20. So what we have got, the maximum number, maximum sum is 21. So this is our answer. 21 is our answer. So maximum sum contiguous subarray is 21. So we have to find the maximum sum contiguous array. Anyone is having any approach for this question? Please tell me. Anyone is having any approach? Please tell me if you have any approach for this. So let's discuss about the brute force approach. What can be the brute force approach? Okay, so like this, we can use two pointers. First pointer is at I, and then the second pointer is J, and we can find all subarrays. If the length is n, then we have to find n square subarrays. Okay, first we will find the sum of this. What is the sum of this? This is minus 2. Then we will find the sum of this array. Okay, then we will improve the j pointer, then we will increase this, then we will do this. The first very basic approach is to find all the subarrays and find the sum of that subarrays. Okay, the first approach is to find all the subarrays sum and then compare the maximum sum. Okay, but this approach will turn out to be an n square approach, will take the time complexity to be O of n. O of n square. Why? Time complexity O of n square. Why? Let's do a brute force code over this code. Okay. I just want to cut that code. Okay. Add to my page. Okay. So, what can be the brute force approach? Like, I'm writing the brute force code for you all. So firstly, we have to write one int I equals to 0. So we have to travel from the 0 index to the last index. What is this last index? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. From I 0 to, we have to travel I less than equals to array dot length or something, array length. I'm writing over here. Then we have I plus plus. Okay. Then what we have to do? What we have to do is we have to like run another loop that will start from I plus 1, and we have to make sure that j is less than equals to array dot length. Okay, then j plus plus. So we have to find out the sum of all the arrays. Okay, we have to like manage a max variable, currently that is 0, and we have to find that after
at current marks. Here our current mark should be a 0. Then should be current max equals to array of j. And then we have here, we have to compare the both the, which is max, max. Okay. Whichever is max, max or current max, we have to put that. Okay. Whichever is max. Okay. We have to find the max of both of these. Both of these, we have to find the max from this and update this. So this approach basically takes our O(n) square time, O of n square time. Okay. So basically this approach will take us O of n square time. Okay. Is this a good way? No. So I'm telling you that it is not the good way. But if interviewer asks you this question, then you have to firstly tell him the brute force approach. Okay. Then you have to firstly tell him the brute force approach. After telling the brute force approach, then he will ask you. Surely he is going to ask you about the efficient approach. Okay. So let's discuss the efficient approach also. So what is going to be the efficient approach? Let's discuss. Okay. The efficient approach of this. Okay. Efficient approach of this to solve this question can be a Cadence algorithm. Can be Cadence algorithm. Cadence algorithm. Okay. So what is in the Cadence algorithm? So firstly, let's mark 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So let's understand. Okay. In Cadence algo, we have to manage two variables, that is current max and one max. Okay. Firstly, we will like initial value of current max and max is 2. In this part, we are assuming that currently, this sequence, this subarray is having the maximum zone. Now, what we will do is, we will just see that if we add 2 plus 4, that is 2. Okay. Okay. Now, we will add these two variables. Okay. We are here. So, we will increase our pointer and add it to current max. Okay. Now, what will happen? Dekho, ab kya hoga yahan pe dhyan se samajhna isko. अब यहां पर ना ये आके देखेगा कि अगर मैं करंट मैक्स के साथ गया तो मैं बनाऊंगा 2. अभी मैं गया, अगर पुराने सब सीक्वेंस के साथ जाऊंगा तो मैं बनाऊंगा 2. बट अगर मैंने खुद का एक सीक्वेंस स्टार्ट करा, इफ आई जस्ट स्टार्टेड माय ओन सीक्वेंस, तब क्या होगा? तब होगा ये कि मैं अपना सीक्वेंस जो बना पाऊंगा वो 4 बना पाऊंगा. तो ये क्या चेक करेगा? इफ करंट मैक्स प्लस array of I, we will check. Agar greater than hai, kis se? Array of I se. To kya hone wala hai? Agar ye greater hai, to current max mein abhi hum kya add kar denge? To current max bolega ki main, aap, current max bolega ki aap mere saath jud jaiye. Fayda kis mein hai? Ki mere saath judne mein. But abhi 4 bolega ki agar main akela gaya, और बोलेगा कि अगर मैं अभी अकेला गया तो मैं ज्यादा बड़ा सीक्वेंस बना पाऊंगा. तो अब क्या होगा? 4 बोलेगा कि मैं अपना अलग सीक्वेंस बना रहा हूं एंड वो कहेगा कि 4 बना लो. अगर करंट मैक्स से बड़ा हो जाता है हमारा मैक्स, तो वी विल अपडेट द मैक्स आल्सो. सो अभी करंट सीक्वेंस में क्या है? 4 बड़ा है. नाउ अब आई आगे बढ़ा. आई आगे बढ़ने के बाद उसने देखा कि अगर मैंने खुद का सीक्वेंस स्टार्ट करा तो मैं बनाऊंगा 3. बट अगर मैंने 4 के साथ, करंट वाले सीक्वेंस के साथ अगर मैंने सीक्वेंस बनाया, मतलब करंट सीक्वेंस जो भी चल रहा है वो ये चल रहा है, अगर मैंने करंट सीक्वेंस के साथ जुड़ा तो मैं बनाऊंगा 7. तो उसने बोला कि ठीक है, मैं आपके साथ आ जाता हूं करंट सीक्वेंस बनाने. तो उसने क्या बोला? 4, 3, दैट इज 7. करंट मैक्स जो चल रहा है अभी 7 चल रहा है, और इसने मैक्सिमम को भी अपडेट कर दिया. तो अभी मैक्सिमम 7 है हमारे पास. नाउ व्हाट विल हैपन? अब ये -7 के साथ जाएगा. अब देखो, -7 के पास ये अपॉर्चुनिटी है कि वो अब सोचेगा कि अगर मैंने खुद का सीक्वेंस स्टार्ट करा तो क्या बनेगा? तब मैं 0 बनूंगा अगर पिछले वाले के साथ स्टार्ट करा तो, और खुद का सीक्वेंस स्टार्ट करा तो -7 बनूंगा. तो किस में फायदा है? 0 बन के फायदा है या -7 बन के फायदा? तो ये कहेगा कि -7 बन के फायदा. और पिछला सीक्वेंस इसको क्यों ऐड करेगा अपने पास? वही सोच में करेगा कि इसके बाद शायद एक बड़ा नंबर मिल जाए हमें. तो क्या होगा?
अभी के लिए जो करंट मैक्स सीक्वेंस बन जाएगा वो हो जाएगा 4, 3 और -7। बट क्या ये हमारे मैक्सिमम को अपडेट कर पाएगा? ये कहेगा कि मैक्सिमम अपडेट नहीं होगा। मैक्सिमम अभी तक जो चल रहा है वो क्या चल रहा है, मतलब कि अभी तक हमने इतने एरे को अगर देखा, सिर्फ इतने एरे को, तो व्हाट वी हैव फाउंड इट कि 4 और 3 एक मैक्सिमम सीक्वेंस बना रहा है, तो ये अपडेट नहीं करेगा मैक्स को। ओके, नाउ व्हाट विल हैपन, आई यहां पर आ जाएगा। आई यहां पर आने के बाद अब क्या होगा, 6। अब 6 सोचेगा कि अगर मैं 0 के साथ गया तो भी 6 बन रहा है, और अगर मैंने खुद का बनाया तो भी 6 बन रहा है, तो ये कहेगा मैं अपना ही बना लेता हूँ, मैं आपके साथ क्यों ट्रैवल करूंगा। तो ये कहेगा कि मैं अपना बना रहा हूँ, तो इसने 6 बना लिया। अब चाहे इसको किसी भी तरीके से आप मान लीजिए, हमें तो मैक्सिमम सम रिटर्न करना है, चाहे आप इसको इसके साथ ले लीजिए चाहे अलग से ले लीजिए, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बट अभी भी ये हमारे करंट वाले जो सिक्वेंस है उसको इंक्रीज नहीं कर रहा, उसको अभी चेंज नहीं कर पा रहा, क्योंकि अभी करंट मैक्स में भी क्या है हमारे पास 6। मतलब अगर मैं यहाँ से ध्यान से देखूं तो अगर देखा जाए तो अगर मैं 6 को इंक्लूड करता हूँ तब भी हमारे पास जो करंट मैक्सिमम सब सिक्वेंस है वो यही है, ठीक है। उसके बाद आया 5। अब 5 के पास अपॉर्चुनिटी है कि या तो वो अपना सिक्वेंस चालू कर सकता है या फिर वो पिछले वाले 6 के साथ जुड़ के 11 बना सकता है। तो फायदा किसमें है उसको, उसको पिछले वाले सिक्वेंस में जुड़ के फायदा है। तो अब क्या करेगा, ये बोलेगा कि मैं 11 बना रहा हूँ आपके साथ मिलके, और अभी जो सिक्वेंस है वो 4, 3, -7, 6 और 5 बन चुका है, ठीक है। तो ये 11 बना रहा है। अब मैक्स बोलेगा कि ठीक है, आप अगर अपडेट कर रहे हो तो मैं भी अपडेट करता हूँ, क्योंकि मैक्सिमम जो पहले था वो 7 था, नाउ अब उसके पास क्या आ गया, 11 आ गया। अब क्या होगा, देखो यहां तक का हमारे पास सब सिक्वेंस आ चुका। अब आया 10। अब 10 के पास अपॉर्चुनिटी है कि या तो वो अपना चालू कर सकता है या फिर पिछले के साथ जुड़ सकता है। तो पिछले सिक्वेंस के साथ जुड़ेगा तो वो 21 हो जाएगा, बट अगर अपना स्टार्ट करा तो वो 10 होगा। तो खुद का स्टार्ट करने की बजाय वो पिछले वाले से जुड़ जाएगा, तो अब क्या बनेगा, 21 और सिक्वेंस क्या बन रहा है, 4, 3, -7, 6, 5 एंड 10। तो कुछ इस तरीके से 21, और इसने अभी मैक्स को भी अपडेट कर दिया, क्या बना दिया, 21 बना दिया। अब क्या होगा, अभी हमारे यहां तक सॉल्व कर चुके हैं और यहां तक का जो सब सिक्वेंस आ रहा है वो 21 आ रहा है, ठीक है। अब हमारे पास क्या आया, 6। अब हमारे पास आया 11 आया, देखते हैं 11। अब आए हमारा यहाँ पे 11 गया, अब -11 है। अब देखो -11 अगर खुद का सब सिक्वेंस बनाएगा तो क्या बनाएगा, अगर -11 ने खुद का सब सिक्वेंस बनाया तो इट विल बी लाइक वो -11 होगा, बट अगर वो पिछले वाले के साथ जुड़ गया तो वो क्या बनाएगा, वो बनाएगा 10 बनाएगा, ठीक है। तो वो बोलेगा मैं पिछले वाले के साथ जुड़ रहा हूँ, और पिछला वाला इसलिए इसको जोड़ रहा है इस सोच में कि शायद हो सकता है कि आगे उनको कोई बड़ा नंबर मिल जाए, ठीक है। लेट्स सी कि बड़ा नंबर मिलता है कि नहीं। तो ये -11 हो गया है ऐसा कुछ, ठीक है। मैं थोड़ा सा यहाँ से रब कर देता हूँ ताकि आप लोगों को दिक्कत ना हो, थोड़ा सा यहाँ से रब कर देता हूँ, ठीक है। मैंने यहाँ से थोड़ा सा रब कर दिया, -10 एंड -11। तो कुछ इस तरीके से अब क्या हुआ, आया यहाँ पर 6 के पास। अब 6 से पूछा कि आप हमारे साथ जुड़ोगे तो आप बन जाओगे 16, और खुद का सिक्वेंस स्टार्ट करेंगे तो क्या रहेगा, 6 ही रहेगा। तो इसने भी बोला कि मैं पिछले वाले के साथ जुड़ जाऊंगा, तो 16 बना, जो किसके बराबर हुआ, 4, 3, -7, 6, 5, 10, -11 एंड 6। ओके, अब आई यहां तक हमारे पास आ चुका है। अब लेकिन इसने भी ये भी किसको अपडेट नहीं कर पाया, हमारे मैक्स वेरिएबल को अपडेट नहीं कर पाया, क्योंकि मैक्स की वैल्यू अभी 21 है। उसके बाद 3 आया, 3 से भी पूछा गया, 3 से पूछा गया कि भाई आप अपना सिक्वेंस स्टार्ट करोगे तो 3 बनेगा, बट अगर मैं पिछले वाले सिक्वेंस के साथ जुड़ गया तो क्या बनेगा, वो 19 बनाएगा। और फायदा किसमें है, बड़े नंबर कौन सा बन रहा है, 19 बन रहा है, तो ये भी जाकर किसके साथ ऐड हो जाएगा, 3 के साथ ऐड हो जाएगा, एंड इट विल टोटली मेक 19। नाउ नाउ अब क्या होगा कि ये दोबारा से एक 1 आया। अब 1 के पास अपॉर्चुनिटी, खुद का सिक्वेंस स्टार्ट करेगा तो 1 से स्टार्ट करना पड़ेगा, बट अगर पुराने वाले के साथ जुड़ गया तो 20 बन जाएगा। तो ये 1 भी इसी के साथ आ गया, एंड अब इसने क्या बोला कि अब ये 20 बन गया। बट क्या 20 अभी भी मैक्स को अपडेट कर पाएगा, तो मैं कहता हूँ नहीं कर पाएगा, नहीं कर पाएगा ये 20 को अपडेट, क्योंकि मैक्सिमम अभी भी 21 था। तो इस तरीके से हमें सिर्फ एक बार ट्रैवल करने में, वन ट्रैवर्सल में वी हैव गॉट आंसर। और इसकी जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी वो होगी ओ ऑफ एन। ओके, इसकी जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होने वाली है वो क्या होने वाली है, ओ ऑफ एन। तो आप जल्दी जल्दी से मुझे बताइए कि आप लोगों को ये चीज समझ आई कि नहीं आई, प्लीज ये चीज बताइए कि ये जो अप्रोच है बेसिकली ये समझ आई कि नहीं, कटेंस एल्गोरिथम व्हाट इज कॉल्ड कटेंस एल्गोरिथम सिंह, ये बताइए कि ये समझ आया कि नहीं। आई एम वेटिंग फॉर योर रिस्पॉन्सेस।
आई एम वेटिंग फॉर योर रिस्पॉन्सेस. बताइए कि ये समझ आया कि नहीं आया. डू यू ऑल अंडरस्टैंड दिस और नॉट? यस सर, वेरी गुड पलक. नहीं आया. नोवा आदर्श, व्हाट इज द प्रॉब्लम? समराइज अगेन. ओके, लेट्स समराइज इट. ओके, सो व्हाट इज दैट बिहाइंड दिस इज, लेट्स से लेट्स लेट्स डू अ ड्राई रन ऑन अ स्मॉल एग्जांपल. ओके, लेट्स डू अ ड्राई रन ऑन स्मॉल एग्जांपल. ओके, वी आर आल्सो गोइंग टू डू द कोड. माइनस 2, 4, 6, then we have minus 9, 6, 7, then 3. Okay. अब ना देखो हमें क्या करना है. प्लीज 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 थोड़ा सा अटेंटिव रहना आप लोग एंड प्लीज अंडरस्टैंड इट वेरी केयरफुली. अब व्हाट वी हैव टू फाइंड इज मैक्सिमम कॉन्टिगुअस सब एरे. ओके, व्हाट इज सब एरे? सब एरे इज अ कॉन्टिन्यूस पार्ट ऑफ एन एरे, इज कॉल्ड कॉन्टिगुअस सब एरे. ओके, तो हमें इस एरे में फाइंड आउट करना है. देखो हम ना दो चीज मैनेज करके चलेंगे हमेशा, एक तो करंट एंड एक मैक्स. जो भी हमें मैक्सिमम मिलेगा वो पहले सबको इनिशियल वैल्यू क्या दे देंगे हम, जो भी एरे ऑफ जीरो पे पड़ा है. एरे ऑफ जीरो पे क्या पड़ा है हमारे पास? ये वाला वैल्यू पड़ा है. अब क्या करने वाले हम देखो, जस्ट गिव मी वन सेकेंड. So, अभी ना हमारे पास ऐसा कुछ है और हमने यहाँ तक का, अभी वी आर अज्यूमिंग दैट कि यहाँ तक का हमारे पास अगर ये सिर्फ एरे होता तो मैक्सिमम कॉन्टिगुअस सब एरे का जो सम होता वो क्या होता? माइनस 2 होता. नाउ अब हम एक पॉइंटर यहाँ पे रखेंगे एंड अब एक जिस एलिमेंट के पास हम है उसके पास दो चॉइसेस है. दो चॉइसेस क्या क्या है कि या तो वो पुराने सब सिक्वेंस में जुड़ जाए, पुराने सब सिक्वेंस में जुड़ जाए, या फिर वो खुद का सिक्वेंस बना ले. अब देखते देखो फोर के पास ऑप्शन है कि वो माइनस 2 के साथ अगर गया तो वो 2 बनाएगा, और अगर वो उसने अपना खुद सीक्वेंस स्टार्ट करा तो वो क्या बनाएगा? 4 बनाएगा. तो अब हमें क्योंकि मैक्सिमम निकालना है तो किस में फायदा है कि आप इसका मैक्सिमम बनाइए. तो ये क्या बोलेगा कि मैं करंट खुद का सब सीक्वेंस चालू कर रहा हूँ 4, और क्या वो पुराने वाले सीक्वेंस से बेटर है? तो मैं कहता हूँ हाँ. तो वो मैक्सिमम को भी अपडेट कर देगा हमारे. ओके, तो वो मैक्सिमम को भी अपडेट कर देगा. नाउ अब आई को हम आगे बढ़ाएंगे. अब क्या होगा? देखो 6 के पास एक ऑप्शन है कि पुराने सीक्वेंस के साथ अगर वो जुड़ेगा तो वो 10 बनाएगा. पुराने सीक्वेंस के साथ जुड़ेगा तो वो 10 बनाएगा, और अगर नया सीक्वेंस खुद का स्टार्ट करेगा तो 6 बनाएगा. फायदा किस में है? मैक्सिमम किस में बन रहा है? 10 में. तो वो क्या बोलेगा कि मैं पुराने सीक्वेंस के साथ जुड़ना चाहता हूँ. तो अभी जो सम चल रहा है वो 10 चल रहा है. आया किसकी वजह से? 4 और 6 की वजह से. नाउ अब क्या करंट मैक्स, जो अभी करंट चल रहा है हमारा, क्या वो मैक्स से बड़ा? यस. तो मैक्स बोलेगा कि मैं भी आपके साथ अपडेट होना चाहता हूँ 10. अब देखना नया सीक्वेंस, नया सीक्वेंस है माइनस आई. आई अब आगे बढ़ा. अब माइनस 9 के पास क्या है? अगर पुराने के साथ जुड़ा तो क्या बनेगा? 1 बनेगा, और खुद का स्टार्ट करा तो माइनस 9 बनेगा. दोनों में से कौन सा बड़ा है? 1 बड़ा. तो ये क्या करेगा? पुराने सीक्वेंस के साथ जुड़ने की कोशिश करेगा. तो ये 1 बनेगा एंड 4, 6, देन वी हैव माइनस 9 ओवर हियर. तो अभी जो सीक्वेंस है वो हमारे पास जो चल रहा है वो चल रहा है 4, 6, -9. क्या ये करंट अभी मैक्स को अपडेट कर पाएगा? नहीं कर पाएगा. क्या बोलेगा कि अभी भाई मैं, आप रुक जाओ, मैं अभी अपडेट नहीं होना चाहता क्योंकि आपके पास कुछ बड़ा आएगा तो मैं अपडेट हो जाऊंगा. अब आए आगे बढ़ा. देखो आई के पास अब क्या ऑप्शन है, सिक्स के पास क्या ऑप्शन है कि वो अगर खुद से सीक्वेंस बनाया तो वो 6 बनाएगा. खुद से सीक्वेंस बनाया तो 6 बनाएगा, और पिछले वाले सीक्वेंस के साथ जुड़ा तो 7 बनाएगा. दोनों में से बड़ा कौन सा है? 7 बड़ा. तो वो पिछले वाले सीक्वेंस के साथ जुड़ने में इंटरेस्टेड होगा, तो वो क्या करेगा? माइनस 9, देन दे विल एड अप 6 ओवर हियर. तो इस तरीके से कुछ हमारा ये सीक्वेंस बना कि अभी तक 7 बना, बट ये 7 अभी भी हमारे किसको अपडेट नहीं कर पाएगा? मैक्स को अपडेट नहीं कर पाएगा. उसके पास हमारे पास ऑप्शन होगा 7 दोबारा से आएगा. ओके, उसके बाद हमारे पास 7 दोबारा से आएगा. अब 7 बोलेगा लेट्स टेक इट -7. अगर हम इसको -7 ले ले तो और अच्छे से समझ आएगा. अब अगर ये पुराने सीक्वेंस के साथ जुड़ा तो इसको ये बनाएगा 0. ओके, लेट्स टेक इट टू समथिंग लाइक, ओके यही ले लेते हैं -7. इसने पुराने सीक्वेंस के साथ जुड़ेगा तो 0 बनाएगा, बट अगर खुद का सीक्वेंस स्टार्ट करेगा तो -7 बनेगा. फायदा अभी भी किसके साथ है?
ये जीरो के साथ जाए, ओके तो अभी ये जीरो जाएगा और फिर 4 6 -9 6 एंड देन -7, तो अभी ये सीक्वेंस क्या बन गया, जीरो बन गया, अभी जो हमारा करंट सीक्वेंस चल रहा है, मतलब कि ये करंट सीक्वेंस कौन सा चल रहा है, ये वाला, अभी हमने इतना सब एरे बनाया लेकिन उसका सम भी जीरो आ रहा है जो हमारे मार्क्स को अपडेट नहीं कर पा रहा है, मतलब हमारा मैक्स अभी भी क्या चल रहा है, ये ही चल रहा है, तो अभी हमारे पास मैक्सिमम सम है। उसके बाद आया थ्री, अब थ्री के पास ऑप्शन है कि वो खुद का सीक्वेंस स्टार्ट करेगा तो वो बनाएगा थ्री, और अगर पिछले वाले के साथ जुड़ा तब भी थ्री बनाएगा, तो वो पिछले वाले के साथ जुड़कर ही प्रेफर करेगा, और 3 4 6 -9 6 -7 कुछ इस तरीके से ये थ्री बन जाएगा, बट ये थ्री भी अपडेट नहीं कर पाएगा किसको, हमारे मैक्सिमम सम को। तो हमारा यहाँ पर जो आंसर होगा वो क्या होगा, ये जो मैक्सिमम में जो भी हमारा आंसर होगा वो ही हमारा मैक्सिमम सम सब एरे होगा। अब इसका ना एक बार कोड लिखते हैं, ठीक है, एक सूडो कोड लिखते हैं, उसके बाद जब ड्राई रन करेंगे तो आपको और अच्छे से समझ आएगा ये, ठीक है। तो मैं इसका एक बार सूडो कोड लिखता हूँ। सबसे पहले हमें क्या लिखना पड़ेगा, एक फॉर लूप। फॉर कहाँ से चलेगा, सबसे पहले हमें दो वेरिएबल्स करने पड़ेंगे, सबसे पहले करंट इक्वल्स टू एरे ऑफ जीरो होगा, ओके, और एक मैक्स वेरिएबल होगा वो भी किसके बराबर होगा, एरे ऑफ जीरो के बराबर होगा। अब हमें कहाँ से चलाना है, आई की वैल्यू वन से लेके कहाँ तक चलेगा, आई लेस देन एरे डॉट लेंथ तक चलेगा ये वाला लूप पहला। सिर्फ एक ही लूप इसमें लगने वाला है, तो हमारे पास क्या होगी, जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हो जाएगी वो ऑफ इन हो जाएगा। अब मैं बोलूंगा इफ, इफ जो हमारा करंट मैक्स करंट प्लस एरे ऑफ आई अगर वो बड़ा है किससे, एरे ऑफ आई से, तो क्या होगा, हम किसमें उसको बनाने वाले, तो करंट इक्वल्स टू करंट प्लस एरे ऑफ आई, ओके, एल्स में, एल्स में हम जाने वाले हैं किसके साथ, कि करंट इक्वल्स टू एरे ऑफ आई, मतलब क्या, तो वो खुद का सीक्वेंस स्टार्ट करेगा, अगर इनका सम बड़ा हुआ तो वो क्या करेगा, वो इसके साथ अपना सम बना लेगा, नहीं तो वो खुद का सब सीक्वेंस स्टार्ट कर देगा। और उसके बाद क्या होगा, हमें हर बार जब भी हम मैक्स को अपडेट कर रहे हैं, करंट को अपडेट कर रहे हैं, तब वी हैव टू सी कि हमारा जो मैक्स है, अब जो मैक्स है उसको भी अपडेट करने की जरूरत है हमें, तो मैंने इसको बोला कि मैथ डॉट मैक्स, मतलब मैक्सिमम फंक्शन जो भी होता है मैक्स फंक्शन, उसमें आप करंट मैक्स, करंट जो भी है, करंट वैल्यू है, करंट मैक्स नहीं है, करंट है, इसको मैं करंट लिखूंगा, अगर मैं इसको करंट लिखूंगा और यहाँ पे लिखूंगा मैं मैक्स, तो दोनों में से जो भी मैक्स होगा वो जाकर मैक्सिमम में अपडेट हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से मैं इसका कोड लिखूंगा। नाउ लेट्स ट्राई टू ड्राई रन दिस कोड, ओके, अब ट्राई करते हैं कि ड्राई रन करने का इस कोड को, थोड़ा सा कोड साइड में करते हैं फिर इसका ड्राई रन करते हैं। तो ऐड टू न्यू पेज करते हैं इसको, एंड इसको यहाँ पे करते हैं, और यहाँ पर एक छोटा एरे बनाते हैं, लेट्स मेक अ स्मॉल एरे, ओके, ओवर हियर, और कुछ अच्छे अच्छे वैल्यूज लेते हैं, लेट्स से हमने लिया 7 7 4 देन -10 देन 6, ओके, लेट्स टेक इट टू -12, अगर मैं लो उसको तो ज्यादा अच्छा होगा, ऐड -12 6 एंड देन 3 9 4 एंड देन -10, ओके, सो वी हैव टेकन दिस एरे। अब हमें क्या करना है, देखो यही वाली चीज लगानी है, सबसे पहले हमारे पास करंट जो है उसमें हमारे पास 7 स्टोर हो जाएगा, एंड इवन मैक्स के अंदर भी हमारे पास क्या स्टोर हो जाएगा, 7 स्टोर होने वाला है। नाउ व्हाट वी हैव टू डू इज, हमें यहाँ पर एक लाइन क्लिक कर देनी चाहिए। अब हम कोड का ड्राई रन करने वाले हैं, प्लीज अंडरस्टैंड दिस, ठीक है, कोई डाउट हो तो साथ साथ पूछ लेना, ठीक है। अब क्या होगा, देखो आई की वैल्यू 1 से स्टार्ट होगा, मतलब यहां से हम स्टार्ट होने वाले। अब देखो करंट प्लस एरे ऑफ आई क्या होगा, 7 + 4 = 11, ओके, 11 इज ग्रेटर देन 4, तो हाँ 11 ग्रेटर होता है, तो मतलब करंट में अब क्या ऐड होने वाला है, 4 ऐड होने वाला है और ये 11 बन जाएगा। तो अभी हमारे पास जो करंट सब एरे का सम चल रहा है वो 11 चल रहा है, और क्या वो अब लास्ट में क्या होगा, ये वाली कंडीशन जब फुलफिल हो जाएगी देन वी विल चेक कि इन दोनों में से मैक्स कौन सा, करंट और मैक्स में से जो भी मैक्स है उसकी वैल्यू मैक्स में अपडेट हो जाएगी। तो अब हमने क्या करा, करंट और मैक्स में से क्या चीज बड़ी है, करंट बड़ा है तो वो मैक्स को जाके अपडेट कर देगा, एंड नाउ वी हैव मैक्स में 11। तो अभी के लिए अगर मैं सिर्फ इस वाले पार्ट को देखूं, इस वाले सब एरे को देखूं, तो देन वी हैव, व्हाट वी हैव इज कि हमारे पास यही वाला जो एरे है, ये दोनों पूरा सब एरे है,
ये एक मैक्सिमम सम बना रहा है। ओके नाउ लेट्स ट्राई फॉर द डिफरेंट वेरिएबल। अब माइनस ट्वेल्व आया, अब देखते हैं माइनस ट्वेल्व, तो करंट प्लस माइनस ट्वेल्व, इलेवन माइनस ट्वेल्व कितना होता है, इट इज माइनस वन। सो ये माइनस वन है एंड ग्रेटर देन, क्या ये माइनस ट्वेल्व होता है? तो ये बिल्कुल ट्रू है क्योंकि माइनस वन अभी भी बड़ा है। तो क्या बोलेगा कि मैं पुराने सिक्वेंस के साथ ऐड होना चाहता हूँ, तो पुराने सिक्वेंस के साथ अगर ये ऐड हुआ सेवन फोर माइनस ट्वेल्व इक्वल्स टू वन, तो ये कुछ ऐसा बन रहा है। ओके माइनस वन बल्कि, बट अब देखना यहाँ पर एक चीज यहाँ पर आपको देखनी पड़ेगी कि ये हमारे मैथ्स को अपडेट नहीं कर पाएगा। क्यों? क्योंकि अभी भी मैथ्स में क्या है, इलेवन है एंड यहाँ पर हमारे पास माइनस वन है, तो ये इसको अपडेट नहीं कर पा रहा है। ठीक है, तो अभी हमारे पास ये, अब इसके बाद आया हम यहाँ आए सिक्स के पास। अब देखो सिक्स ने क्या बोला कि करंट, देखो करंट में हमारे पास माइनस वन प्लस, प्लस क्या है सिक्स, माइनस वन प्लस सिक्स फाइव होता है। क्या फाइव ग्रेटर देन है सिक्स से? नहीं। तो अब क्या होगा, ये फॉल्स होगा और करंट में सिर्फ एरे ऑफ आएगा। मतलब अब जो करंट है वो एक नया सिक्वेंस स्टार्ट कर रहा है सिक्स से। ओके यहाँ से देखो हमें पता है क्या चला कि करंट जो है अब एक नया सिक्वेंस स्टार्ट कर रहा है, खुद का एक नया सिक्वेंस स्टार्ट कर रहा है, बट अभी भी ये मैक्स को अपडेट नहीं कर पाया। ओके सो अब आई दोबारा आगे बढ़ा, दोबारा आगे बढ़ने के बाद क्या होगा, दोबारा आगे बढ़ने के बाद क्या होगा कि ये थ्री आया यहाँ पर। अब सिक्स प्लस थ्री नाइन होता है, बट थ्री अगर अपना खुद का सिक्वेंस स्टार्ट करेगा तो वो सिर्फ थ्री रहेगा। तो वो भी क्या बोलेगा कि मैं आपके साथ आना चाहता हूँ एंड नाइन की फॉर्मेशन करेगा वो, बट अभी भी वो किसको, मार्क्स को अपडेट नहीं कर पाएगा हमारे लिए। उसके बाद क्या होगा, दोबारा से आई हम आगे बढ़ाएंगे, देन उसके बाद क्या होगा नाइन, अब नाइन सिक्स, अब नाइन आएगा, नाइन प्लस नाइन एटीन होता है, एटीन ग्रेटर देन नाइन होता है, तो ये भी पुराने सिक्वेंस के साथ जुड़ जाएगा सिक्स थ्री एंड नाइन एंड इट विल मेक एटीन। नाउ प्लीज सी, प्लीज बी वेरी केयरफुल अबाउट दिस कि अब जो होगा हमारा मैथ्स अपडेट हो जाएगा, किसकी वजह से हमारा, क्योंकि अभी जो हमारा करंट वैल्यू वो 18 है एंड इट इज ग्रेटर देन, तो अभी जो हमारे पास सबसे ज्यादा मैक्सिमम सम सब एरे बन रहा है वो यहाँ से बन रहा है। ठीक है, नाउ वी हैव फोर। ओके अब फोर आया, 18 प्लस फोर 22 होता है, इज 22 ग्रेटर देन फोर? यस, तो अभी वो करंट के साथ ही मैच हो जाएगा, करंट के साथ एक बनके एक सब एरे बनाएगा एंड वो क्या बनाएगा 22 एंड 22 इज एबल टू चेंज द मैक्स। ओके सो नाउ करंटली वी हैव दिस एरे मैक्सिमम सब सम। ओके नाउ व्हाट वी हैव इज माइनस 10। अब माइनस 10 आया, देखिए 22 प्लस माइनस 10 क्या होता है, माइनस 12 होता है एंड इट इज ग्रेटर देन माइनस 10। सो क्या होगा, ये भी पुराने सबसिक्वेंस के साथ जुड़ जाएगा, 6 3 9 4 माइनस 10 एंड दैट विल मेक 12। ओके बट ये हमारे मैक्सिमम को अपडेट नहीं कर पाया। सो अब हमारे पास जब ये लूप पूरा खत्म हो गया, लूप खत्म होने के बाद व्हाट वी हैव इज आवर मैक्सिमम सब एरे सम, सो दैट इज 22। ओके इज दिस नाउ क्लियर और नॉट, प्लीज टेल मी इन द चैट सेक्शन। ओके आई एम वेटिंग फॉर योर चैट्स, ओके वेटिंग फॉर योर रिस्पॉन्सेस। इसका आप एक बार स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं सो दैट इन फ्यूचर आपको हेल्प कर सके। इज इट नाउ क्लियर और नॉट? आई विल स्विच इट फॉर वाइट बोर्ड। ओके आई विल स्विच फॉर फ्रॉम द नेक्स्ट क्वेश्चन आई विल स्विच इट फॉर वाइट कलर बट द बैकग्राउंड विल बी वाइट। ओके ओके प्लीज इसको एक बार देखिए, इसका थोड़ा ट्रायल रन करिए। ओके इसका ट्रायल रन करिए देन वी विल मूव टू आवर नेक्स्ट क्वेश्चन। ओके सो दिस इज वेरी ओके ओके आई विल यूज दैट व्हाइट बैकग्राउंड। ओके व्हाइट बैकग्राउंड एंड ब्लैक पेन होता है, गॉट इट गॉट इट। ओके तो इसका एक बार ट्रायल रन करिए एंड इसको अच्छे से समझिए। लेट्स मीट एट करंटली इट इज 10:38, लेट्स मीट एट 10:43। ओके देयर आर 5 मिनट्स लाइक द time for dry run. Okay, just go and dry run. Please make sure that please take out pen and paper and please just do dry runs, because DSA देखने से नहीं आती, DSA करने से आती है, आपको dry runs बहुत सारे करने पड़ेंगे। Please go ahead and do dry runs.
Hi everyone. So I hope you all got this problem. Okay. I hope all you have got this problem. So this is basically a DP problem. So it is the part of DP in RAs. Okay. So it is very easy. So this is the like taste of, you can say, the DP also, or the competitive programming. You have to do the things which are very, very difficult, or that they are taking very much time. You have to do that things in very easy, okay, in a very easy way. You have to do these things in a very easy way. Okay, this is like CP also. Okay, so firstly, we have doing this in the brute force approach. We are doing this in O of n square, but from this approach, this cadence algorithm, we can do this in O of n. Okay, so this is like the optimization of a code. Okay, this is the real DSA where we are optimizing things using logics, using algorithms, and these types of things. Okay, is this clear or not? Please tell me in the chat section. I'm watching your chats. Okay, from the next question, I will shift to a white background. Okay, from the next question, I will shift to background. Do you all get this got this problem or not? Okay, well, I've got this. I want everyone. Okay. Okay, so let's understand. Firstly, let's start our next problem. Is this fine? White background. How can we print the subarray? So for printing the subarray, you have to take the you have to find the indexes from where the subarray starts or from the where the subarray ends. Okay, so you have to make four pointers for this. Okay, the current subarray pointers and the new subarray pointers. Max subarray pointers or something like that. Okay, you have to make pointers, four pointers for that. Okay, so we take for which we can do that. Okay, so let's take one more array question. This is the last question on arrays. Okay, then we are going to discuss about recursion and backtracking. Okay, basically, how many of you know addition? How to add something, like if I have numbers like this, 9, 3, 2, 1, 6, 4, or 2, and then we have to add 1, 1, 1, 6, 1. Okay, we have to add these numbers. How to add these numbers? So this is very easy. How to add these numbers? Yeah, every one of you know how to add these numbers. But my question is, but these numbers are represented by arrays. Now these numbers are represented by arrays. How they are represented by arrays? So this is an element of array. Every digit is an element of the array. 9, 3, 2, then we have 1, then we have 6, then we have 2. Okay, now we have, like, see, 9, 9, 0, and then we have 7, then we have 9 over here, one more. Okay, so what we have is, okay, first tell me that. Is it now okay? The whiteboard is okay or not? Please tell me this thing. Is it now okay or not? Is the whiteboard is okay for you all or not? I want everyone to reply on this. This is now good. Okay. So now these both numbers are now represented by arrays. Now what we have to do is we have to sum these. Okay. So what can be the first approach you can think of? What can be the first approach? What is the first approach you are getting? You all are getting. What is the first approach you all are getting? Anyone of you, what's the first approach you are getting that from this? Please think of this approach. Like these two numbers are represented by arrays. Like there is one number 932162, and there is one more number that is 99079. Now we have to add these numbers. In maths, it is very easy to add these numbers, but these numbers are now represented by arrays. Okay,
these are all the digits are separate elements of a array. Now what we have to do is we have to add these. So this is like, we will use a reverse loop. How can we use a reverse loop? Start adding from the list. Okay, very good, Sakshi. Very good, Tanya also. Okay, so what we have to do is, so the first approach which will came into mind is that, which like if you are doing this question for the first time, okay, so the first approach would come in mind is that we can make the digits, the number out of this array, travel in this array and make a number out of this. Make a number out of this 32162 and make a number out of this array also 99079. And if we got the number, then we will just add this number. And what is the answer? Then we will also put it in an array and then we will return this array. Okay. Then we will got the answer. Okay. The first thought can be this. But think of this. क्या ये प्रॉब्लम मतलब इतना आसान होगा कि हम इसको एक बार ट्रैवल करेंगे और इससे एक नंबर बना लेंगे और उसके बाद उन सबको ऐड कर लेंगे और उससे हो जाएगा. ओके, सो ये ऐसे नहीं होगा. इसको करने इसको क्यों नहीं होगा? क्योंकि अगर एरे की लेंथ बहुत बड़ी होगी, लेट्स से एरे की लेंथ जो होगी वो 100 होगी, तो इसका मतलब 100 डिजिट्स है. बट जो इंटीजर वेरिएबल भी होता है वो जनरली वो 9 या 10 फ्रीक्वेंसी तक रख सकता है. और जो डबल या फिर हमारे पास फ्लोट या लॉन्ग लॉन्ग इंट होता है या लॉन्ग भी होता है, वो भी हमारे पास 20 डिजिट्स तक ही कैरी कर सकता है. सो इतने बड़े नंबर्स को इस तरीके से तो नहीं करा जा सकता. सो हाउ वी कैन डू दिस? ओके, आई थिंक सम ऑफ यू नो द अप्रोच वेरी वेल, बट लेट्स डू दिस, लेट्स डू वन थिंग. ओके, सो व्हाट वी हैव टू डू इज कि हम दो पॉइंटर्स बनाएंगे. एक पॉइंटर को हम यहाँ रखेंगे P1 पे एंड एक पॉइंटर को यहाँ रखेंगे P2 पे, है ना? और इसको लास्ट से ऐड करना स्टार्ट करेंगे. और हम क्या करेंगे, एक कैरी वेरिएबल मेंटेन करेंगे, बिकॉज कैरी तो आने वाला है. हम एक कैरी वेरिएबल मेंटेन करेंगे, दैट इज जीरो. ओके, इनिशियली द कैरी इज जीरो एंड वी विल मेक सम आउट ऑफ दिस. ओके, सम बनाएंगे, उसके बाद हम डिजिट को अपडेट करेंगे जो डिजिट होनी चाहिए एक आंसर आ रहे हैं. फर्स्टली द आंसर इज, द क्वेश्चन इज कि सबसे पहले हमें जिसका आंसर भी रिटर्न करना है वो एक एरे में करना है. तो हमें सबसे पहले एक एरे बनाना पड़ेगा. तो एरे किस साइज का बनेगा? देखो, एरे बनेगा उस साइज का जो सबसे बड़ा साइज होगा. जिस एरे का सबसे बड़ा साइज होगा उस साइज का एरे इनिशियली हमें बनाना पड़ेगा. Initially we have to make the size same as the biggest array. First we have to make the array. Okay, so हमने array बना लिया और एक pointer रखना पड़ेगा मुझे यहाँ पे P3 का. जो हमारा third answer array होगा वहाँ पर एक pointer रखना पड़ेगा. This is answer array. This is ARR1. This is ARR2. ठीक है, तो कुछ इस तरीके से ये हमारा answer array होने वाला. तो हमने तीन pointers रख दिए, तीनों को last में रखा जाएगा. ठीक है, लास्ट में रखने के बाद अब क्या करना है हमें? सबसे पहले इनका सम करना है, P1 प्लस P2. अब सिर्फ P1 प्लस P2 का सम नहीं होगा, प्लस कैरी का भी सम होने वाला है. तो इनिशियली अभी कैरी जीरो है, तो हम क्या करेंगे, 9 प्लस 2 अभी के लिए 11 कर देंगे. 11 हुआ. अब 11 डायरेक्टली हम यहाँ पर 11 नहीं डाल सकते, तो सबसे पहले क्या होगा, हमें डिजिट निकालनी पड़ेगी जो हम डालने वाले हैं. वो कैसे निकलेगी? 11 mod 10. कैसे निकलेगी? 11 mod 10, दैट वी विल गेट इज 1. ओके, अब कैरी को कैसे अपडेट करेंगे? हर बार कैरी को अपडेट करेंगे 11 by 10. ओके, मतलब 11 by 10, अगर मैं इसको जनरली जनरल वे में लिखूं तो वो क्या होने वाला है? sum by 10 and sum by 10. तो इस तरीके से मेरा कैरी अपडेट हो जाएगा और कैरी भी अपडेट क्या हो जाएगा? 1 हो जाएगा. अब देखिए, अब यहाँ पर और हम डिजिट को अपडेट कर देंगे यहाँ पर. अब इसके बाद क्या होगा? इसके बाद क्या होगा, हम आगे बढ़ेंगे. P1 और P2 और P3 तीनों पॉइंटर्स को हम आगे बढ़ा देंगे. P1, P2 and we will also decrease the pointers of this. Okay, अब क्या होगा? अब हमारे पास 6 plus 7 क्या होता है? 13 और carry variable 1, 14. अब 14 के बाद देखो, अब हमारा sum 14 mod 10. 14 mod 10 क्या होता है? 4 होता है. तो हमें ये तो पता चल गया कि हमें array में क्या update करना है और carry क्या होगा? Sum mod 10. 14 mod 10 is 1. तो carry अभी भी 1 रहेगा. और हम जो भी digit में आएगा उसको update कर देंगे कहाँ पर? P3 pointer पे. तो कुछ इस तरीके से update हो जाएगा. और उसके बाद क्या करेंगे, फिर से हम P3 पॉइंटर्स को पीछे कर देंगे, फिर हम P2 पॉइंटर्स को पीछे कर देंगे और P1 पॉइंटर को भी पीछे कर देंगे. मतलब तीनों पॉइंटर्स को ही पीछे कर देंगे. ठीक है, उसके बाद क्या होगा, हम दोबारा से सम निकालेंगे तो क्या आएगा? 0 plus 1 plus carry 1, दैट इज 2. अब 2 आने के बाद क्या होगा? देखो,
सम के अंदर होगा हमारे पास 2 mod 10, 2 mod 10 is 2 एंड 2 by 10, 2 by 10 is 0. सो हमारा कैरी अब जो अपडेट हो जाएगा वो 0 से हो जाएगा एंड डिजिट में 2 चला जाएगा, तो डिजिट यहाँ पे 2 आ गया। अब फिर से P3 आगे बढ़ जाएगा। एक इंपॉर्टेंट केस है, उसका ध्यान रखना है हमें, इसीलिए मैं पूरा ड्राई रन कर रहा हूँ ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ आए, ठीक है। उसके बाद हम फिर से पीछे कर देंगे तीनों पॉइंटर्स को। नाउ व्हाट वी विल डू इज, अब हम करने वाले हैं, अब हम दोबारा से इनको पॉइंटर्स को लेंगे। 9 plus 2 11, अब 11 आया, सम आया 11 और कैरी 0 था, तो 11 mod 10 दैट इज 1। अब हमारे पास जो 10 आएगा वो 1 आएगा, तो हम डिजिट को अपडेट कर देंगे यहाँ पर और कैरी को 11 by 10 is 1, तो कैरी फिर से अपडेट होकर 1 हो जाएगा, ठीक है। दोबारा से हमने इसको P2 यहाँ डाल दिया, P1 को यहाँ डाल दिया एंड P3 को हमने पीछे कर दिया। फिर से अब देखो क्या होगा, 9 plus 3 क्या होता है, 12 होता है, 9 plus 3 12 होता है। 12 होने के बाद डिजिट में 2 आ जाएगा, कैरी में फिर से 1 आ जाएगा, यहाँ तक तो सही है। लेकिन अब अगर मैंने P2 को पीछे कर दिया, ध्यान से सुनना इस बात को, इफ आई जस्ट मूव P2 टू नेगेटिव इंडेक्स और P1 टू नेगेटिव इंडेक्स, तब क्या होगा, हमारे पास एरर आ जाएगा, वी विल गॉट अ एरर, वी विल गेट अ एरर। सो वी हैव टू लाइक डू वन थिंग दैट इफ देयर आर नेगेटिव इंडेक्सेस, अगर वहां पर नेगेटिव इंडेक्सेस है तो हम क्या करेंगे उस केस में, एरे को वी विल अज्यूम दैट एरे ऑफ आई इज 0, हम उसको क्या अज्यूम कर लेंगे कि वो एक 0 है। अगर हमने ऐसा अज्यूम कर लिया तो क्या होगा, हमारे पास एरर भी नहीं आएगा और एरर ना आने की वजह से क्या होगा, हम दोनों इसको प्लस कर पाएंगे। अब देखो 9 plus 3 9 plus 1 10, क्योंकि कैरी में एक 1 चल रहा था, 9 plus 10, अब क्या होगा, देखो डिजिट में तो 0 आ गया, कैरी में अभी भी 1 है, कैरी में अभी भी 1 है और डिजिट में 0 आ गया, बट क्या ये पूरा हमारा सम है, नहीं नहीं। तो हमें लास्ट में भी एक केस लगाना है जहां पर हमें कैरी को देखना है कि इफ अगर हमारा कैरी बचा हुआ है, अगर हमारा कैरी बचा हुआ है तो हमें उसको क्या करना है, अगर ये एक एरे बनाता तो हमें दूसरा एक एरे बनाना पड़ेगा जिसका साइज क्या होने वाला है, साइज शुड बी ग्रेटर, इसके आंसर के पुराने साइज से एक साइज बड़ा होगा वो साइज, और हम उसके आगे एक 1 अटैच कर देंगे, तब हमारा ये पूरा का पूरा सही होगा, ठीक है। हाउ मेनी ऑफ यू अंडरस्टैंड दिस अप्रोच, प्लीज टेल मी इन द चैट सेक्शन, देन वी विल राइट इट सुडो कोड एंड देन वी विल ड्राई रन दिस कोड, ओके, प्लीज टेल मी इन द चैट सेक्शन, आई एम वॉचिंग योर चैट्स। How many of you have understood it well? Very good, Ayush. Okay, I want everyone to be responsive. Okay, very good, very good. So let's just do one thing that पिछले क्वेश्चन में हमने क्या करा था कि मैंने पहले आपको अच्छे से कोड वगैरह कराया था, तब आपने कोड करा था। Let's just do one thing that you should first try to code and then I will code. Okay, then I will write the pseudo code for this. Okay, first let's take 5 minutes. Okay, let me give you 5 minutes and then you should try this code. And after that, okay, after that I'm going to do that code. Okay, so your 5 minutes starts. So like this is 10:56. So I'm back at 11:01. So I will be at 11:01. I will be back at 11:01. So please try this code. Okay, please try this code. Take out your pen, paper, or your laptop and try to do the code. Okay, then we will start to do that. Okay, yes, good Vivek. Okay.
How many of you are able to write the code? Please tell me in the chat section. I'm watching the chats. How many of you are able to write that code? Very good, Lucky. Anyone else? Done. Very good, Moksh. Okay, let's try this code. Okay, let's try to write the pseudocode. Okay, so this is a bit easy question, not very easy. So firstly, we have to make the array, answer array. So what is that answer array? We will initialize our array. Okay, we will make an answer array. And what is the length of that array? Is the maximum of the two array length. Okay, whichever is maximum, we will take that maximum. Now what is going to happen? We will initialize three pointers, even from n1 minus 1. What is that n1? N1 is the length of first array. We'll initialize one more pointer, that is n2 minus 1, and we will initialize p3 pointer, that is answer length minus one. Okay, so that's how we will initialize three pointers. Now what we will go, while we will write one condition over here, we will use a while loop. While p1 is greater than 0 and or we can use or operator. We will use a or operator over here, and p2 greater than 0. Okay, so this is the condition for the loop. Okay, now what we will do is we will take out two values. Okay, that is val1 from the array1. So how will we write this code? So the exceptions of this code, how we will write that code? If p1 is greater than 0, if p1 is greater than 0, then we can use ternary operator. Then we will take the value from array1 of p1, else we can take a 0. Okay, this is how we can expect this value. Okay, then value 2 will be p2 greater than 0. If it is valid, then we will take the original value of array 2 of p2, or else we will take 0 from this. Okay, so this is how we can take values. Now we will create sum. Okay, what is that sum? It's value 1 plus value 2 plus carry variable. So also you have to initialize one more variable, that is carry. Carry equals to 0. Okay, so this is how we will make that. Now you have to make the sum. What is that digit? Digit is sum button. The digit is that part which we are getting to, this is getting to be placed at array of p3. We will place this array of p3, answer of p3, sorry. Answer of p3 equals to d. Okay, then we will do this. Okay, after this we will also update the carry variable. What is that carry variable? We will update this to sum by 10. Okay, we will update the carry variable by sum by 10. Okay, this is how all the things are done. Now what we have to do is we will have to decrement the pointers, p3 decrement the operator. After this while loop condition is done from our end. Now what we will do is we will initialize one thing, that is if carry is greater than 0. So that means there's something in left in there. Now we will, what we will make, answer dot size plus 1. We will make a new array, that is answer dot size 1, and that one element would be added, 1 over here, and the rest of will be answer array. Okay. Else we will, okay, no, we don't have to put the else array, we just can do that. Is return answer. Now we will also store this array into answer, and then we can return answer over here. Okay, so this is like the pseudo code for which we are trying to do that. Okay, is this clear or not? Please tell me in the chat section. Okay, please tell me in the chat section, is this
good or not. Hope you all understand this. Okay. If you're yes, very good. Okay. If you have any doubt, you can ask your doubts also. Okay. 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 So I think this is done. Okay. So let's start with recursion. Anyone of you know what is recursion? Anyone of you know what is recursion? Please tell me in the chat section. I'm watching your chats. What is recursion? Anyone of you know what is recursion? Let's talk about recursion. Calling a function by itself, very good, Sparsh. Calling function in itself, very good, Aniket. Okay, recursion is recursion. Firstly, recursion is an algorithm. Okay, it's an algorithm in which a function call itself. A function will call itself. Will call itself. Now, what we have to do is. Now what we have to do is a recursion has two parts. While doing any recursion question, then we have two parts. Anyone of you can tell me that two parts? Anyone of you? What two parts we have to write in our code if we are doing any question with recursion? If we are doing any question with recursion, what we have to do? What is the two parts of the recursion code? Very good. First is the base case. Base case. And the second one is anyone of you know? Logic increment. Okay. Next is calling the function. Calling the function itself. Calling the function in the function. In the function itself. In the function itself. In the function itself. Okay. ओके सो दीज आर द टू थिंग्स. अगर हमें ये दोनों चीजें हमें पता है एक क्वेश्चन के बारे में कि हमारे बेस केस क्या है रिकर्जन क्वेश्चन का एंड सेकेंड थिंग अब नेक्स्ट कॉल क्या लगानी है उसी फंक्शन के अंदर तो हम एक रिकर्जन का क्वेश्चन बहुत बहुत आराम से डील कर सकते हैं. एंड रिकर्जन इज माई फेवरेट टॉपिक. ओके सो रिकर्जन चीजों को बहुत बहुत ज्यादा आसान बना देता है. रिकर्जन इफ यू वॉन्ट टू अज्यूम रिकर्जन रिकर्जन कैसा है. लेट्स से मेरे पास 10 स्टूडेंट्स थे. 10 स्टूडेंट्स थे एंड मुझे सबको पढ़ाना था. ठीक है एंड आई हैव टू टीच देम. सो मैंने क्या करा मैंने जो 10 स्टूडेंट था उसको पढ़ा दिया. आई हैव टीच दैट 10 स्टूडेंट एंड टोल्ड हिम दैट प्लीज टीच द 9th स्टूडेंट. ओके प्लीज टेल प्लीज टीच ऑल अदर स्टूडेंट्स. ओके 9876543214321 है ना. मैंने 10 को पढ़ाया और कहा 10 को कि आप बाकी बाकी वाला काम कर देना मेरा. अब क्या हुआ 10 ने क्या करा 9 को पढ़ा दिया. 10 ने क्या करा 9 को पढ़ा दिया और 9 को बोला कि तुम बाकियों को पढ़ा देना. सिमिलरली यही काम 8 ने भी करा. 8 ने खुद 9 ने 8 को पढ़ा दिया और 8 को बोला तुम बाकियों को पढ़ा देना. सिमिलरली ये वाला काम करते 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 एक टाइम ऐसा होगा कि हम 1 पे पहुंच जाएंगे. सब एक एक को पढ़ाते हुए 1 पे पहुंच जाएंगे. देन इस पार्ट पे हमें स्टॉप करना है और ये स्टॉपिंग केस ही हमारा बेस केस होता है कि कब हमें रुकना है कब मुझे रुकना है मुझे ये बात पता लग जाए तो मुझे यही बेस केस होता है. और ये कैसे होता है ये वाला सारा काम कैसे होता है कि मैंने अपना काम एक बार कर लिया. नाउ व्हाट आई हैव टू डू इज आई हैव टू कॉल द फंक्शन एंड टेक लाइक आई हैव टू फेथ दैट फंक्शन. मुझे विश्वास रखना पड़ेगा उस पर कि अब ये मेरा काम खुद कर दे. ये आगे वाला काम ये करना जानता है और ये काम खुद कर देगा. मुझे सिर्फ एक बार वो काम करना है. अब क्या होगा आगे वाला काम वो खुद होता रहेगा.
तो ये दो चीज अगर आपको एक रिकर्जन में आती है देन यू कैन सॉल्व एनी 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 ऑफ द क्वेश्चन। ठीक है, रिकर्जन इज वेरी इजी, बट रिकर्जन अगर ठीक से ना पढ़ी जाए तो ये बहुत मुश्किल लगती है। ठीक है, आई होप यू ऑल अंडरस्टैंड अबाउट रिकर्जन कि हाउ टू लाइक अचीव डू अ रिकर्जन क्वेश्चन और क्या क्या चीजें इसके लिए इंपॉर्टेंट होती है। ठीक है, फर्स्ट वी विल स्टार्ट विद अ वेरी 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 बेसिक क्वेश्चन। ओके ओके, इन विच वी हैव टू प्रिंट जस्ट फ्रॉम वन टू एन, वी विल गॉट अ फंक्शन एंड देन वी हैव टू प्रिंट फ्रॉम वन टू एन। ओके ओके, सो इस फंक्शन को कैसे लिखते थे, देखो हम कुछ इस तरीके से लिखते थे। फॉर लेट्स से हमने एक फॉर नहीं लिखा, हम रिकर्जन से वन से एन तक प्रिंट करने वाले हैं। ओके सो हमने यहाँ पर एक फंक्शन लिखा, लेट्स से कि हमने एक फंक्शन लिखा, नाउ द फंक्शन विल रिसीव एन ओवर हियर एंड वी हैव टू स्टार्ट फ्रॉम हियर। ओके, या फिर मैं इसको बोलता हूं कि अभी हम वन से एन तक प्रिंट करना है या फिर एन से वन तक प्रिंट करना है। ओके सो दिस विल मेक यू मेक द टास्क इजी। ओके टू अंडरस्टैंड दिस दिस विल मेक अस इजी, एन से वन तक प्रिंट करना है। ओके सो सबसे पहले मैं आते क्या करूंगा, चेक करूंगा इफ, ये देखो बेस केस है, कब तक, अगर एन की वैल्यू इफ एन इज ग्रेटर देन इक्वल्स टू वन, अगर वो ग्रेटर देन इक्वल्स टू वन या फिर हम दूसरा भी बेस केस लगा सकते हैं जो आपको ज्यादा इजी लगेगा, दैट कैन बी इफ एन इज लेस देन इक्वल्स टू जीरो देन व्हाट वी हैव टू डू इज वी हैव टू रिटर्न, मींस यू हैव नो वर्क हियर। ओके तो मैं इसको क्या बोल रहा हूं कि एन इफ एन इज लेस देन इक्वल्स टू जीरो देन वी हैव टू रिटर्न देन यू हैव नो वर्क ओवर हियर। ओके अगर ऐसा नहीं है तो मैं क्या बोलूंगा कि आप प्रिंट कर दीजिए, then what I have to do is we have to print that n, print that n कि मैंने बोला कि n आया, let's say n is 10 and 10 को मैंने पूछा कि आप कोई ऐसे केस तो नहीं है जिसमें मुझे प्रिंट नहीं करना, नहीं है, तो मैंने बोला आप अपने आप को प्रिंट कर दीजिए और बाकी के लिए let's say function name is r res। okay so what we have to do is कि हम बाकी चीजों के लिए डिपेंड रहे रिकर्जन पे, that result is n minus 1, let's depend for the other thing to res। अब इसमें क्या था कि मैंने 10th वाले person का काम कर दिया, मतलब मैंने 10th को बोला कि मैंने 9th को पढ़ा दिया और 9th को बोला कि अब बाकी काम तुम संभाल लेना। ठीक है, कुछ इस तरीके से मैंने यहाँ पर बोला। अब देखो ये होता कैसे, एग्जीक्यूट कैसे होता है, बेसिकली ये सारी चीजें जो एग्जीक्यूट होती है वो कॉल स्टैक के थ्रू होती है। आई होप यू ऑल नो अबाउट कॉल स्टैक। ठीक है, क्या आप कॉल स्टैक जानते हैं कि कॉल स्टैक क्या होता है? कॉल स्टैक इज बेसिकली अ स्टैक डेटा स्ट्रक्चर वेयर ऑल द थिंग्स हैपन। अब किसी ने कॉल कर दिया, लेट्स अज्यूम कि किसी ने कॉल कर दिया है रिजल्ट को। ओके लेट्स सी दैट रिजल्ट को किसी ने यहां से कॉल कर दिया है, इस res फंक्शन को समवन हैज कॉल्ड फ्रॉम res फंक्शन फ्रॉम हियर। ओके नाउ व्हाट इज हैपनिंग, ओके फर्स्टली res फंक्शन विद 5, ओके द n वैल्यू इज 5, सो वी हैव कॉल्ड द n वैल्यू फॉर 5, सो n की वैल्यू 5 के लिए यहां पे कॉल हो गया। अब देखिए क्या होगा, सबसे पहले यहां पर आके चेक होगा इस 5 लेस देन इक्वल्स टू 0, तो ये कंडीशन आपकी फॉल्स है, तो इसमें नहीं जाएगा एंड देन इट विल प्रिंट 5 फॉर अस। अब ये चीज जो है वो हमारे लिए 5 प्रिंट कर देगा, क्यों, क्योंकि यहां पर हमने प्रिंट फंक्शन लगाया और उसने प्रिंट कर दिया हमारे लिए 5, तो 5 प्रिंट हो गया। अब देखो क्या हुआ यहाँ पर, अब ये हुआ कि यहां से एक और कॉल लग गया रिजल्ट ऑफ एन माइनस 1, मतलब अब दोबारा से कॉल लग गया है जो किसके लिए है, n equals to 4 के लिए। यहाँ पर जो कॉल था वो n equals to 5 के लिए था। अब ये एक नया फ्रेश फंक्शन, अब this is a fresh function, so what it will do is it will just go and try to do 4 is less than 0, is 4 is equal to less than 0, no, so this is not also the base condition, so what we have to do is हमें यहाँ से क्या करना है, print n कर देना है, print n, n की value क्या है, 4 है, तो 4 print हो जाएगा and then it will also call a function that is n minus 1, what is 4 minus 1, that is 3, then it will be equal to 3. Okay, now what is going to happen now, that is 3 greater than 0 nahi hai, fir se base case nahi hai, ye bhi print karega 3, aur uske baad call lagayega n equal to 2 ko, n equals to 2 ko call lagane ke baad kya hoga ki ye 2 ko print karega, 2 ko print karne ke baad ye call lagayega n equals to 1 ke liye, ab jab n equal to 1 hoga 1 bhi print ho jayega, uske baad ye call lagayega n equal to 0 ke liye। अब अगर हमने देखो ये वाला जो केस आएगा, अब ये वाला केस आया n equal to 0 है, तो यहीं से रिटर्न कर देगा, बोलेगा आप जाइए यहां से,
तो ये अब क्या होगा, जैसे ये फंक्शन खत्म हो जाता है, या तो हमने फोर्सफुली अब एक फंक्शन को एंड कर दिया, व्हेन वी हैव एंडेड द फंक्शन फोर्सफुली यूजिंग रिटर्न स्टेटमेंट, तो क्या होगा, वो कॉल स्टैक से चला जाएगा। अब क्या होगा, जो n इक्वल टू 1 वाला फंक्शन था उसने ये वाली लाइन कंप्लीट कर ली एंड नाउ इट इज हियर। अब यहाँ पर कोई भी लाइंस नहीं है, तो ये भी क्या होगा, ये भी अब स्टैक से हट जाएगा, और सिमिलरली ये भी स्टैक से हट जाएगा, फिर ये भी स्टैक से हट जाएगा, ये भी स्टैक से हट जाएगा, नाउ दिस विल आल्सो बी रिमूव्ड फ्रॉम द स्टैक। दिस इज हाउ रिकर्जन इज यूज्ड टू प्रिंट n माइनस n नंबर्स। ओके, दिस इज हाउ रिकर्जन इज यूज्ड टू प्रिंट द थिंग्स। ओके, इज दिस वेरी क्लियर टू यू ऑल और नॉट? दिस इज अ वेरी बेसिक थिंग इन रिकर्जन। ओके, प्लीज टेल मी दिस थिंग, इज दिस क्लियर टू यू ऑल और नॉट? Is this clear to you all or not? Please tell me in the chat section. Okay. So let's do one question in recursion. Okay. So let's do this question. Power of a number. Okay. Let's do this question. Calculate the power of a number. Okay. So what we have got the things is, so there can be two methods. If interviewer asks this question that we have given a number n and a number x, now what we have to find is n raised to power x. Let's say if we got 2 and x value is 5, then we have to find the 2 raised to power 5 with using a loop. How can we do this? Please, anyone of you? No, without using the loop. Without using the loop, we have to do it through recursion, only recursion. So there can be two ways out of this. We can do it using two ways. What can be that? Anyone of you know what we can do is, okay, the first thing which we can think of is ki hum kya isko kuch aisa likh sakte hain, 2 raised to power 4 into 2, क्या इसको ऐसे लिखा जा सकता है? मतलब this can be our function call. अगर मुझे 2 raised to power 4 मिल जाए किसी तरीके से, तो मैं उसमें अपना 2 multiply करके and then I will get my answer. So इस वाले result के लिए depend रहेंगे हम recursion पे and ये वाला काम हम खुद करेंगे एक बार. तो इसका हम कैसे लिखेंगे? सबसे पहले हम function लिखेंगे. अब इसके मैं दो methods कराने वाला हूँ, एक जो बहुत optimized होगा and एक जो ऑप्टिमाइज नहीं है. फंक्शन लेट्स से पावर रखते हैं, फंक्शन का नाम पावर, एंड इसके पास दो वैल्यूज आएगी, एक एन एंड एक एक्स. ओके, सो एनी वन ऑफ यू कैन थिंक अबाउट द बेस केसेस. देखो मैं क्या बोलता हूँ इसमें, कि आपको जो कॉल्स होने वाला है वो कैसे निकलेगा. सबसे पहले व्हाट वी वांट टू डू इज रिकर्सिव रिजल्ट. लेट्स से इट इज रिकर्सिव रिजल्ट, देन आई वांट टू फाइंड पावर power that is n into x minus 1. This is our recursive result. And if I just want to do this, then answer would be a recursive result into n. Okay. So, ye wala function call karne se hume kya milegi? Ye wali cheez milegi. 2 raised to power 4. Aur ab main kya karunga ki ye jo recursive result hamare paas aaya tha, r into r s. Agar main iske multiply it n kar dunga, matlab ye wala part kar dunga, so I will get 2 raised to power 5. Any one of you know what can be the base cases here? Any one of you know what can be the base cases? Yahan par hum base cases kya laga sakte? Any one of you know what we can do for the base cases? What can be the base cases over here? If n equals to x equal to 0 or return 1. Very good, very good. First base case can be x equals to 0, or if I tell you
इफ एक्स इक्वल टू जीरो देन वी हैव टू रिटर्न वन. इफ एक्स इक्वल्स टू वन देन कैन इट बी अ बेस केस. इफ एक्स इक्वल टू जीरो देन कैन इट बी अ बेस केस. यस देन इट कैन बी ऑल्सो अ बेस केस बिकॉज वी हैव टू रिटर्न एन फॉर दैट. ओके एंड इफ एन इक्वल्स टू जीरो वट इज जीरो रेज टू पावर टेन. That is also one. Very good. Okay, so these are the best base cases which we are using here. If the power, let's say 2 raised to power 0, what is the 2 raised to power 0 is 1. Okay, now let's assume what is 2 raised to power 1? That is n itself. So we are returning n from here. What is 0 raised to power 10? That is also 1. Okay, so that's why we are like here, three base cases. Okay. So now what will happen? Let's draw in a bit of this. Okay. Now what will happen? Let's say we have passed. Let's say someone has passed power. Okay. I don't think you can see here. Let me remove this. Okay. Let's assume that someone has called power 3 raised to power 5. Okay. Or let's say 3 raised to power 4. So that it will be easy for us. Okay. Let's say someone has called 3 raised to power 4. Okay. Now what is going to happen now? Let's make a call stack over here. So now what we'll do? X is 0. X is not 0. X is not 1. N is also not 0. So what it will do is, let's assume this to be a first line and this is a second line over code. Now for 3, 4, the first line will call what? It will call 3 into 3. Okay, it will call for third. Okay, so now what will happen also for this function? Now it will call power of 3 into 3. Now this will also call 3 into 2. Okay. Firstly, the stack will increase its size. Then we have 3 raised to power 1. Okay. Please listen to me very carefully. अब क्या होगा देखो जब तक stack इतना बन जाएगा सबके first line चल गई है 3 raised to power 1 होगा. अब ये क्या है n है ये हमारे पास x है. अब क्या होगा x raised to power अगर n है तो what we are going to return is n. अब देखो जो भी first line का result होगा वो यहाँ पर आना उसके बाद हमें उसके साथ n multiply करना है. तो ये जो first line का result है वो अब क्या है यहाँ पर n. n की वैल्यू क्या थी 3. सो वी आर गेटिंग दैट 3. थर्ड बेस केस इज रॉन्ग. ओके तान्या वी विल सी दैट. ओके वी विल सी दिस. ओके सो ये जो फर्स्ट लाइन होगी ये क्या रिटर्न करेगी 3 रिटर्न करेगी. ओके 3 रिटर्न करेगी. 3 रिटर्न करने के बाद क्या होगा देखो 3 रिटर्न करने के बाद अब क्या होगा इसकी सेकंड लाइन चलेगी. लेट्स रन द सेकंड लाइन ऑफ दिस आल्सो. अब सेकंड लाइन रन करने के बाद क्या होगा अब देखो ये तो एक रिकर्जन नहीं है तो ये क्या करेगा फर्स्ट लाइन का जो 3 है इनटू इसको भी मल्टीप्लाई करेगा किससे 3 से क्योंकि अभी हमारे पास क्या है 3 है इनटू 3 3 3 इज अ 9 एंड देन वी विल गॉट दिस. अब ये आंसर रिटर्न कौन करेगा 3 3 इज अ 9 ये इसके पास आ जाएगा 9. सो दिस लाइन विल रिटर्न 9 फॉर अस. अब इसके पास एक 9 आंसर है 9 इनटू 3 दैट विल बी 27 आफ्टर रनिंग द सेकंड लाइन एंड इट विल रिटर्न द 27 टू दिस. ओके व्हाट इज 27 इनटू 3 27 into 3. Now what will happen? 27 into 3. ये जो recursive result का result आया, 27 into 3 क्या होता है? Anyone of you know what is that 27 into 3? That is 81. Okay. But then the 81 will be returned to this line and 81. Now the first line result is 81. And what is the answer now? 81 into 3. What is that 81 into 3? Whatever that 81 into 3, that will be answered. Okay. So this is how we have done this so far. Okay. Okay. Is it clear to you all or not? Please tell me in the chat section.
प्लीज टेल मी इन द चैट सेक्शन इज इट क्लियर टू यू ऑल और नॉट। If you have any doubt, you can like explain your doubt in the chat section. If you have any doubt, you can explain your doubt in chat section. I'm waiting for your responses. Let's do one thing. Please try to code it. Okay. Currently it is 11:27. I will be right back at 11:32. Okay. So please go ahead and just do this. Abhinit, please try this once. Okay. When I will come back, I will repeat it also. Okay. So we are going to do this question from one other method also. Okay. So basically this is like, it is calling the function, the power, the like stack is raising up to whatever but the power, like there are four columns. We can do this in very efficient way also. Okay. So I will be repeating this. Okay. First, just go and try this question. Okay. Currently it is 11:27. I will be right back at 11:32. Okay.
So how many of you are able to grab this question, grab this approach? Okay, please tell me how many of you are able to grab this approach. Please tell me in the chat section. I'm waiting for your responses. So now anyone wants that I should repeat myself? Now anyone of you want to repeat myself or not? So Vedika is done. Good, Vedika. Abhineet, do you want to repeat or not? Tanya is also done. Okay, so I think all of you have done now. Okay, so basically, इस क्वेश्चन में ना देखो हमने बहुत सारी चीजें करी एंड नाउ यू कैन सी कि जितना भी x होगा उतना ज्यादा हमारा कॉल्स लगने वाली है, क्योंकि यहाँ पे x की वैल्यू 4 थी, देन वी आर कॉलिंग द फंक्शन फॉर द 4 टाइम्स. ओके, वी आर कॉलिंग द फंक्शन फॉर द 4 टाइम्स, 1, 2, 3 एंड 4. हम चार बार एक फंक्शन को कॉल स्टैक हमारी चार कॉल्स लग रही है, ठीक है. बट क्या हम इसको थोड़ा सा ऑप्टिमाइज कर सकते हैं? मेरा क्वेश्चन ये है, क्या एनी वन ऑफ यू नो एनी अप्रोच फॉर ऑप्टिमाइजिंग? अब वो पता है, ये क्वेश्चन एक बहुत अच्छे इंटरव्यू में पूछा गया है, उसका जो पैकेज था वो 50 अराउंड 10 to 12 LPA था. ये क्वेश्चन, इसका ऑप्टिमाइजेशन पूछा गया रिकर्जन से 10 से 12 LPA वाली जॉब में, ठीक है. सो दीज आर लाइक वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. एक 10 12 LPA वाली जॉब में इसका ये वाली अप्रोच पूछी गई थी. And this is a good package for a fresher. This is very good. Even an experienced one, if it is getting, then it is very good. Okay. Any one of you know कि इसकी क्या approach हो सकती है दूसरी? Anyone? I don't think any one of you can like think of that approach. Yes. So. If anyone has having approach for this, you can give your approach. Okay, let's assume, can we write this like if we want n and x, if we have, let's say 2 raised to power 8, or let's assume that it is 2 raised to power 9. Okay, 2 raised to power 9. Okay, then we have to find this. Can we write it like this? 2 raised to power 4 into 2 raised to power 4. Into 2, because it is a odd power, or in general term we can write like this: n x, that can be n raised to power x by 2 plus into sorry n raised to power sorry n raised to power x by 2 into n raised to power x by 2 if x is odd, if x modulus 2 equals to 1, then we can write it that this result, let's say this is a result, and the we have to return result into n, we have to return, else if it is even, the power is even, then we have to return the result. Okay, do you all get this? Can we write this? Please tell me. Yes, we can do that with manipulation also, but please think about this. Can we write like this also? If we just got it that this 2 raised to power 4, then we can easily go for that. Let's see, ये पता कितना ज़्यादा optimize होगा, मतलब सोच के देखिए. अगर मैं इसका एक बार कोड लिखना चाहूँ तो वो कोड कैसे लिखा जाएगा? कि हमें एक फंक्शन लिखना है, लेट्स से पावर, और मैं इसके और उसको कंपैरिजन करके बताऊंगा कि ये दोनों कितना ज्यादा ऑप्टिमाइज्ड होंगे. अगर हम इस वाले तरीके से करते हैं तो ये कितना ज्यादा ऑप्टिमाइज्ड हो जाएगा हमारे n रेज टू पावर x. अभी ना हमें रिकर्जन से करना है, तो हमें बिट मैनिपुलेशन वगैरह की बात नहीं कर रहे.
वी विल पुट द बेस केसेस, बेस केसेस हम डाल देंगे, जो भी बेस केसेस थे पिछले वाले क्वेश्चन के वही बेस केसेस यहां पर आएंगे। नाउ व्हाट वी हैव टू डू इज कि हमें जो रिकर्सिव रिजल्ट है वो कैसे मिलेगा, पावर ऑफ एन अप एक्स बाय टू आप पावर मंगवाइए उससे। अब अपना आंसर कैसे बनाया जाएगा, देखो इफ एक्स इज ऑड, अगर एक्स ऑड है तो हमें क्या करना चाहिए, तो मुझे करना चाहिए आंसर जो मेरा बनेगा वो बनेगा रिकर्सिव रिजल्ट दो बार मल्टीप्लाई इनटू एन, और एल्स में वी जस्ट हैव टू मल्टीप्लाई आंसर इनटू, यस द मोस्ट एफिशिएंट वे इज, बट वी आर इफ इफ द इंटरव्यूअर आस्किंग फॉर द फॉर दिस लाइक रिकर्सिव वे देन वी हैव टू डू दिस, ओके दिस इज द मोस्ट ऑप्टिमाइज्ड वे। ओके लेट्स टेक अ ट्राई ओवर दिस। ओके ये दिखाता हूं आपको कि कितना ज्यादा ऑप्टिमाइज था। लेट्स से इफ आई वांट टू फाइंड आउट 2 raised to power 100, ओके 2 raised to power अगर 100 मुझे इस वाले फंक्शन से निकालनी पड़ जाए, और सिमिलरली पीछे वाले फंक्शन से निकालना पड़ेगा, तो 2 raised to power 100 में जो कॉल्स लगेंगी वो फंक्शन को 100 कॉल्स लगेंगी। बट लेट्स कंपेयर इट विद दिस फंक्शन, अगर इसमें कितनी कॉल्स लगेगी, फर्स्टली जो कॉल लगेगी वो 2 raised to power 50 को लगेगी, then it will call 2 raised to power 25, then it will call 2 raised to power 12, and then it will call 2 raised to power 6, and उसके बाद 2 raised to power ये 3 को call करेगा, then it will call 2 raised to power 1, okay, so यहाँ पर अगर मैं ध्यान से देखूँ तो कितने calls लग रहे हैं, इसमें 100 calls लगे थे, but इसमें कितने calls लगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, इसमें सिर्फ 7 calls लग रहे हैं compared to this 100. And if we compare 100 with 7, then 7 is negligible. Okay, तो क्या ये बात समझ आई कि ये कितना ज्यादा ऑप्टिमाइज हो जाता है, ये यहाँ पे सिर्फ 7 calls हमें लगाने पे काम हो रहा है, पर यहाँ पर जितनी कॉल्स थी हमारी वो कितनी थी, 100 calls पे हमें काम हो रहा था हमारा। यहाँ पर हमने 7 calls में काम कर लिया एंड यहाँ पर 100 calls में हमारा काम हो रहा था। ओके डू यू ऑल अंडरस्टैंड दिस, द पावर ऑफ रिकर्जन एंड पावर ऑफ एल्गोरिथम्स। एक पावर ऑफ की छोटी छोटी चीजों का अगर हम ध्यान रखें तो हमारे कोड्स कितने ज्यादा ऑप्टिमाइज हो सकते हैं। डू यू ऑल अंडरस्टैंड दिस और नॉट, प्लीज टेल मी इन द चैट सेक्शन, आई एम रीडिंग योर मैसेजेस, प्लीज टेल मी दैट इन चैट सेक्शन। Yes, so this is how we can, like, after optimizing these solutions, so we have got this. Okay, right, pseudocode, there is pseudocode, you can see, just take the screenshot of this and you will get the code. Okay, we have to put base cases over here, the same base cases would work on the previous part. Okay, so this is the basically the power of recursion. Okay, let's do one more question from recursion. Let's take recursion question, or we should move for linked list. Please tell me in the chat section. I'm waiting for your responses. Let's just move to linked list or just search, do for recursion. Recursion a little bit. You have two options. We can start either recursion, or we can do some more questions on recursion, or we can start linked list also. Please tell me that. What do you all want? You have to start with recursion or start linked list? Is now I am audible. Is now I am audible. Please tell me.
ओके सो लेट्स गो फॉर लिंक्ड लिस्ट. ओके लेट अस स्टार्ट द लिंक्ड लिस्ट. ओके लेट्स स्टार्ट लिंक्ड लिस्ट. ओके सो लेट्स स्टार्ट लिंक्ड लिस्ट. ओके सो एनी वन ऑफ यू नो व्हाट इज लिंक्ड लिस्ट? एनी वन ऑफ यू नो व्हाट इज लिंक्ड लिस्ट? Any one of you know what is linked list? Why we use linked list? What is the difference between, if you talk about in C or C++, that is vector versus linked list. What is the difference between vector versus linked list? If you are doing this code in like Java, then there is array list over there. Okay. Or we can have a general term for that, dynamic array or something like that. Dynamic array versus linked list. Anyone of you know what is the difference between vector versus linked list? Anyone of you know what is linked list? Okay, I think none of you know what is linked list. Basically, let's compare these things. Okay, what we can do is. So basically, if we are talking about arrays or dynamic arrays, same thing. Okay, dynamic arrays is implemented from arrays. Okay. So we have arrays. So basically, जो arrays होता है, arrays का concept ये होता है कि ये जब भी हमारी जो memory होती है, कुछ इस तरीके से हमारी memory होती है. And let's assume कि यहाँ पर हम एक array बना रहे हैं. हम यहाँ पर एक array बना रहे हैं. And now we have five things. Okay, यहाँ पर हमारे पास five blocks हैं. यहाँ पे let's say हमें ये वाले कुछ blocks हमारे अभी के लिए क्या है कि ये occupied है. These are occupied. Okay, so अब अगर मैंने किसी ने बोला कि मेरे पास यहाँ पे तीन size का array बना दो, तो क्या होगा कि तीन size का array जो बनना चाहिए था वो कैसा बनना चाहिए था? एक ब्लॉक ए यूज करते एंड एक ब्लॉक ए एंड एक ब्लॉक ए. बट दिस विल नॉट हैपन इन द केसेस ऑफ एरे. व्हाट इट विल टेक? एरे विल टेक कंटीन्यूअस मेमोरी. एरे विल टेक द कंटीन्यूअस मेमोरी. एरे जो है वो कंटीन्यूअस मेमोरी को लेगा. अब कंटीन्यूअस मेमोरी को लेने की वजह से क्या हुआ कि हम यहाँ पर ये जो मेमोरी होगी ये वेस्ट हो जाएगी. और कंटीन्यूअस मेमोरी का फायदा क्या होता है? व्हाई एरे डस टेक्स कंटीन्यूअस मेमोरी? सो दैट इट के जितने भी पार्ट्स हैं उन सब पे एकदम से पहुंचा जा सके, बहुत आराम से पहुंचा जा सके. बट ये वेस्ट हो जाती है. बट इट विल लाइक वेस्ट अ लॉट ऑफ मेमोरी. ओके, बट एरेज वेस्ट अ लॉट ऑफ मेमोरी. तो अब इस चीज का ये प्रॉब्लम था, इसको अब सॉल्व करने के लिए क्या आया हमारे पास? लिंक्ड लिस्ट आया. अब लिंक्ड लिस्ट में हम करते क्या थे? देखो, लिंक्ड लिस्ट एक छोटे से कॉन्सेप्ट पे वर्क करता है. बेसिकली इट वर्क्स ऑन अ स्मॉल कॉन्सेप्ट. लेट्स सी बहुत सिंपल सी कॉन्सेप्ट है. क्या कि लेट्स से हमारे पास एक चेन बन जाती है. जैसे कि अभी मेरे ऑफिस को ज्वाइन करा लेट्स से अजय ने. ओके, अजय मेरे कांटेक्ट में आया. अजय केम इनटू कांटेक्ट विद सौरभ. ओके, नाउ अजय वांट्स टू फाइंड अ होम. ओके, सो इसने मुझे कहा कि यार सौरभ, आई वांट अ होम. आपका कुछ कांटेक्ट है क्या? मैंने कहा यार मेरा कांटेक्ट नहीं है, बट हम एक पर्सन को जानते जिसके पास शायद वो कांटेक्ट था. लेट्स से द पर्सन इज एक्स. ओके, सो अब सौरभ ने इसका कांटेक्ट कराया किसके साथ? एक्स के साथ. एक्स ने बोला कि यार वाई से कांटेक्ट कर लो, शायद वो आपको घर दिला दे. एंड वाई के पास ब्रोकर का नंबर था. एंड फाइनली वी हैव गॉट इनटू ब्रोकर एंड नाउ ही हैज गॉट होम. ओके, सो कुछ इसी तरीके से हमारे पास क्या मिलता है? हमें यहाँ पर हमने एक इमेजिनरी लिंक्स से हमने क्या करा, यहाँ पर चीजों पे हम पहुंच गए. कुछ इसी तरीके से हमारा लिंक्ड लिस्ट का कॉन्सेप्ट भी होता है. लिंक्ड लिस्ट में हम क्या करते हैं बेसिकली कि हम यहाँ पर अजय का डेटा स्टोर्ड है एंड अजय के पास कुछ कॉन्टेक्ट डिटेल्स स्टोर होगी सौरभ की, यानी मेरी कुछ कॉन्टेक्ट डिटेल्स मेरी स्टोर होगी. एंड देन मेरे पास कुछ कॉन्टेक्ट डिटेल्स स्टोर थी एक्स की, फिर एक्स के पास कुछ कॉन्टेक्ट डिटेल्स स्टोर थी वाई की, एंड वाई के पास ब्रोकर की डिटेल्स कुछ स्टोर थी. सो दैट्स हाउ वी कैन गो फॉर दैट. ओके, सो सिमिलरली अब यहाँ पर क्या था कि जैसे ये वाली अगर स्पेस किसी ने कंज्यूम कर लिया आ रहे ने, और हमारे पास यहाँ पे स्पेस है, तो मैं क्या करूंगा?
यहाँ पर मैं अजय का स्टोर करूंगा, अजय की डिटेल्स, एंड अजय के पास क्योंकि मेरा नंबर है और लेट्स से कि मैं यहाँ रहता हूँ, मेरी जो मेमोरी है वो यहाँ है, एंड इस मेमोरी का एड्रेस लेट्स से 4K है और यहाँ पर 2K है। अब अजय के पास क्योंकि मेरा नंबर है तो अजय के पास 4K एड्रेस का लोकेशन है जहाँ पे मैं रहता हूँ, सॉरी। ओके, अब मेरे पास किसका नंबर है, एक्स का नंबर है, लेट्स से मेरे पास एक्स का नंबर है एंड इसकी लोकेशन जो है 6K, क्योंकि एक्स की लोकेशन है तो वो 6K हो गया, ठीक है, ठीक है। तो और यहाँ पर अगर मेरे पास 6K है तो क्या होगा कि बेसिकली यहाँ पर कुछ इमेजिनरी लिंक्स बन गए हैं हमारे पास। हमारे पास क्या है कि यहाँ पर एटलीस्ट हमारे पास क्या है, हमारे पास कुछ इमेजिनरी लिंक्स बन चुके हैं, यहाँ पर हमारे पास कुछ इमेजिनरी लिंक्स बन चुके हैं, कुछ हमारे पास इमेजिनरी लिंक्स बन चुके हैं, इन इमेजिनरी लिंक्स के थ्रू हम यहाँ पर पहुंच चुके हैं, ठीक है। तो दिस इज कॉल्ड लिंक लिस्ट, बेसिकली वी आर लिंकिंग डिफरेंट टाइप्स ऑफ डेटा टुगेदर, सो दिस इज कॉल्ड लिंक लिस्ट। ओके, सो लिंक लिस्ट के बीच में ये कॉन्सेप्ट होता है। सो लिंक लिस्ट इज वेरी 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 इंपॉर्टेंट डेटा स्ट्रक्चर, ओके, लिंक लिस्ट इज वेरी इंपॉर्टेंट डेटा स्ट्रक्चर, बिकॉज लिंक लिस्ट जो होता है ये बहुत सारे इंटरव्यूज में बहुत सारी जगह पूछा जाता है। इफ यू वॉन्ट अ गुड कमांड ऑन ट्रीज, एनी टाइप ऑफ ट्रीज दैट कैन बी BST और बाइनरी सर्च ट्री, बाइनरी ट्री, और इट कैन बी लाइक एनरी ट्री, और इट कैन बी लाइक सेगमेंट ट्रीज एंड दैट ऑल। इफ यू वॉन्ट अ बेटर कमांड ऑन दीज, फर्स्टली यू हैव टू बेटर एट लिंक लिस्ट। अगर आप लिंक लिस्ट पे बहुत अच्छे हैं देन यू वुड नो कि कैसे कनेक्शन करे जाते हैं, नोड से कैसे कनेक्ट करा जाता है। और अगर ये चीज आप करेंगे तो आप क्या करेंगे, एक लिंक लिस्ट को आप बेटर तरीके से अगर आप जानते तो आप इन चीजों में भी बेटर हो सकते हैं। दैट्स व्हाई इंटरव्यूअर्स का ये फेवरेट टॉपिक होता है कि लिंक लिस्ट के बारे में पूछा जाए। इवन वन ऑफ माई फ्रेंड इज वर्किंग इन जियो, ओके, वन ऑफ माई, एंड ही हैज गॉट अ पैकेज ऑफ 18 LPA, एंड उससे सिर्फ 3 क्वेश्चन पूछे गए थे, 3 क्वेश्चन में से जो 2 क्वेश्चन थे वो लिंक लिस्ट के ऊपर थे, एंड फर्स्ट क्वेश्चन जो बहुत ही आसान था दैट इज रिवर्स लिंक लिस्ट। ओके, फर्स्ट क्वेश्चन जो उससे पूछा गया था इज दैट रिवर्स लिंक लिस्ट, एंड ये बहुत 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 इजी क्वेश्चन है, ठीक है, रिवर्स लिंक लिस्ट इज वेरी वेरी इजी क्वेश्चन, और ये उससे पूछा गया था, उससे सिर्फ 3 DSA के क्वेश्चन पूछे गए थे, उसमें से 2 लिंक लिस्ट के थे, एंड फर्स्ट इज दैट रिवर्स लिंक लिस्ट क्वेश्चन। ओके, तो लिंक लिस्ट इतना इंपॉर्टेंट है, लिंक लिस्ट बहुत ईजी भी है कंपेयर टू अदर डेटा स्ट्रक्चर, अगर बात करें तो लिंक लिस्ट बहुत ईजी भी होती है। लिंक लिस्ट का एक बार आपको कॉन्सेप्ट समझ आ गया तो देन यू विल गेट टू नो कि ये चीजें किस तरीके से वर्क करती है, और बहुत इजी हो जाता है चीजों के बारे में। ओके, आई होप यू ऑल आर गेटिंग दिस कि लिंक लिस्ट की इंपॉर्टेंस क्या है एंड व्हाट इज लिंक लिस्ट। प्लीज टेल मी इन द चैट सेक्शन, आई एम वाचिंग योर चैट्स। सो लिंक लिस्ट इज वेरी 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 इंपॉर्टेंट डेटा स्ट्रक्चर। सो लेट्स डू कि ये एक इंटरव्यू क्वेश्चन था तो रिवर्स लिंक लिस्ट ही करते हैं हम लोग, ठीक है। सो एनी वन ऑफ यू नो हाउ टू रिवर्स अ लिंक लिस्ट, लेट्स से वी हैव अ लिंक लिस्ट 4, 6, 7, 3, 1 एंड देन वी हैव अ 0 ओवर हियर। ओके, सो दिस इज अ सिंगल लिंक लिस्ट, सो वी कैन ट्रैवल ओनली इन वन डायरेक्शन। ओके, this is a head node, we have got only the access of head node over here, we have got only the access of node here, we have to reverse these things. Okay, so how can we reverse, please, if you know what how we can reverse this link list. Anyone of you know how to reverse a linked list? So basically, a linked list has 2 parts. Okay, basically it is a node. Okay, it is a node. Okay, let's start with the easy question. We are starting with the easy question. Then we will move forward with difficult questions also. Okay, we are starting with an easy question so that everyone will be comfortable with the linked list. Okay, so this is a node. What is the structure of node? Anyone of you know what is the structure of the node? Basically, a node contains a data that all the 4s are storing. Yes, very good, very good.
like see for this node the data is one and there is a next pointer which is pointing towards the which is storing the address of that 0th node, the next node. That is, let's assume that this is a 4k. So this is storing the address of 4k. Now we want to reverse this. Okay, now we want to reverse this. Okay, now we want to reverse this. So for reversing this, we just want to do is कि ये जो connections हैं, अब ये कुछ इस तरीके से अगर दिखने लग जाए सारे के सारे connections, अगर मैं कुछ इस connections को इनमें possible करने में खोल दूँ, and now मैं इसको head कह दूँ, अगर ये सब करने के बाद मैं इसको head कह दूँ, तो अगर मैं ये चीज करने में पॉसिबल हो जाऊं कि इन कनेक्शन इन वाले कनेक्शन को हटाकर मैं इन सारे कनेक्शन को हटाकर और इसके कनेक्शन उल्टे करने में अगर सक्सेसफुल हो जाऊं देन वी कैन रिवर्स दैट लिंक्ड लिस्ट. ओके, तो कुछ इस तरीके से लिंक्ड लिस्ट को रिवर्स करा जा सकता है. एनीवन वांट्स टू लाइक से कैन एनीवन राइट सूडो कोड और समथिंग लाइक दैट. ओके, सो सबसे पहले हम क्या करते थे, देखो इसके अप्रोच क्या, बहुत ईजी है, ठीक है, बहुत ही ज्यादा ईजी है. अब क्या करते थे हम, सबसे पहले एक हम प्रीवियस पॉइंटर लेते थे और एक करंट पॉइंटर लेते थे. ओके, वी विल पुट प्रीवियस टू नल एंड करंट ऑन द हेड. ओके, और कब तक काम करते हैं हम, जब तक करंट हमारा नल ना हो जाए. सो हमें कब तक काम करना पड़ता है, व्हाइल करंट नॉट इक्वल्स टू नल, व्हाइल करंट नॉट इक्वल्स टू नल. सो जब तक हम काम करते रहते हैं. अब क्या करते हैं हम, सबसे पहले देखो हमें क्या करना है बेसिकली, अगर ये हमारा लास्ट पॉइंटर बनने वाला है अभी है, तो क्या होगा, हमें इसका पॉइंटर नल से ही कनेक्ट करना पड़ेगा. ऑब्वियसली लास्ट जो पॉइंटर होता है उसका पॉइंटर नेक्स्ट नल से कनेक्ट होता है. अगर मैंने इसका पॉइंटर डायरेक्ट नल से कनेक्ट कर दिया तो क्या होगा, व्हाट इज गोइंग टू हैपन देन, इफ आई जस्ट कनेक्टेड दिस प्रीवियस विद नल, सो अब क्या होगा कि ये वाला कनेक्शन ब्रेक हो जाएगा, देन दिस कनेक्शन विल बी ब्रेक, एंड एज सून एज दिस कनेक्शन विल ब्रेक वी कैन नॉट फाइंड दिस नोड. So firstly, what we have to do is we have to store the address of the neighbor element, neighbor linked list, neighbor node. Okay. So firstly, I will make a neighbor node, and then we will store the address of current next. So firstly, we will store the address of neighbor. So what is the address of neighbor? That will be stored in firstly in neighbor. Now what we will do is, we will just put current's next. We will just put the currents next to previous. Okay. Now we have just stored over like now. This is neighbor. We have just cross across. This is neighbor. Now what we have to do is, now I want to put current dot next equals to previous. If I just put this, now this is here. Now what I have to do is, we have to do with this all these nodes. Okay. Now the current should be moved here. Okay, and the previous should be moved to the position of current. So now what we will do is, previous equals to current, then we should move current to the next node. Okay, to the next node. In this four step, now we are done with reverse linked list. Only these four steps can reverse the linked list. Okay, let's try with this node. Okay, now we will store the neighbor. Now the neighbor position is changed to the next node when we are looking forward. Now what we have to do, current ka next. Now what we have to do, we have to put the current dot next to previous. Now what is that previous? Previous is here. So we have just put that. Now previous equals to current. Now previous will come to the position of current. Okay. Now what will happen? Now we will just replace. Now the current will go to the neighbor. Okay. Now current will be here. Okay. Now what will happen in the next case? Now current is not null. Current is also not null. So now what will happen? We will store the neighbor to the next pointer, neighbor. And now what will happen? Current dot next. Now it will be soon towards this. And if we just remove this, okay. So this is how all the pointers will be reversed. This is how the linked list will be reversed. Is it clear to you all or not? Please tell me in the chat section. Is it very clear to you all or not? Please tell me in the chat section. Please tell me in the chat section, is it clear to you all or not? If anyone is having any doubt, you can tell me that doubt also. Let's just do one thing. Just go
जस्ट गो एंड ट्राई टू ड्राई रन दिस कोड ओके जस्ट गो एंड ट्राई टू ड्राई रन दिस कोड ट्राई दिस कोड ओके currently it is 11:59 it is almost 12 then we I will be right back at 12:05 okay please just try this code
ओके, हाउ मेनी ऑफ यू आर डन विद द स्कोर, प्लीज टेल मी हाउ मेनी ऑफ यू आर डन. Please tell me in the chat section. I'm waiting for your response. Then we'll start some good questions over linked list. Okay. Please tell me in the chat section. I'm waiting for your responses. Let's do this one question. That is, merge two sorted linked list. Okay, let's do this question. Anyone of you know what is that means? Okay, let's do this thing. So in this question, we have given a two linked list. So we will be given with two linked list, one, and the two of the linked list are sorted, and the both the linked list are sorted. Let's say we have 2, 6, 8, 10, and then we have 12 over here. So this head one is given to us. Then we have a head two over here. Then we have 4, 5. Then there's one more 6 over here. 6. Then we have 7. Then we have 8 over here. So we have these two linked lists, and these both linked lists are sorted. Okay. These both linked lists are sorted. We have to merge this linked list in a way that the resultant of the linked list is also sorted. Okay. So what we want from the linked list is, we want a sorted linked list from this. Also. So what is that sorted order? 2, 4, then 5. Then we have 2, 6, and then we have 2, 6. Okay. Then we have 7 over here. Then we have 8, and then we have 10, 12. Okay. We have to like do this. Okay. We have two linked lists that are in sorted order. We have to merge these two linked lists also in that order, so that the resultant linked list is also sorted. Okay. Is the question clear to you all or not? Please tell me in the chat section. Is the question is very clear to you all or not? Is this question is very clear to you all or not? Please tell me in the chat section. I'm waiting for you all. Yes, sir. So any approach from your side? Any approach you want to give? Yes, sir. And surely if you have any approach, like, you can tell that in the chat section. Firstly, like if this question is asked in your interviews, how to approach this question in interviews? Okay. Firstly, you have to think about the brute force approach. Firstly, you have to go for the brute force approach. Firstly, just tell that brute force approach. Okay. पहले अपनी वो वाली अप्रोच बताओ जो आपको बिल्कुल बेसिक अप्रोच है, जिससे आप क्वेश्चन को करना चाहते हो. इससे क्या होगा कि इंटरव्यूअर को ऐसा लगेगा कि मतलब आप उसको थोड़ा सा बताना चाहते हो कि हाँ, मुझे बहुत सारी अप्रोचेस के बारे में पता है. पहले आप उसे ब्रूट फोर्स अप्रोच पे जाइए. जैसे लेट्स अज्यूम कि इसकी ब्रूट फोर्स अप्रोच क्या होगी, दैट वी विल डू वन थिंग कि हम इन दोनों को पहले अटैच कर देंगे. हम इसका टेल पॉइंटर इसके हेड के साथ अटैच कर देंगे, एंड देन वी विल डू सॉर्टिंग. ओके, सो वी कैन यूज हेयर मर्ज सॉर्ट ऑल्सो. हम यहाँ पर मर्ज सॉर्ट का यूज कर सकते हैं. ओके, मर्ज सॉर्ट की जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होती है वो एन लॉग एन होती है. ओके, इस केस में जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हो जाएगी वो एन प्लस एम, ओके, लॉग ऑफ एन प्लस एम हो जाएगी. ओके, तो मर्ज सॉर्ट से अगर हम इसको पहले कनेक्ट करके फिर इसमें अगर लॉग ऑफ ये लगा देते हैं मर्ज सॉर्ट, तो इससे जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी वो ये होगी. ठीक है, तो पहली अप्रोच आपकी ये वाली हो सकती है कि हम इसमें यहाँ पे क्या कर रहे हैं कि हम पहले इनको कनेक्ट कर रहे हैं एंड देन वी आर सॉर्टिंग इट. ओके, सो देयर कैन बी अ बेटर अप्रोच ऑल्सो. देयर कैन बी अ बेटर अप्रोच ऑल्सो. सेकेंड बेटर अप्रोच हो सकती है
जो हम कर सकते हैं ओ ऑफ एन प्लस एम, एन एंड एम आर द लेंथ ऑफ इंटरेस्ट। ओके, सो देयर कैन बी अ बेटर अप्रोच। एंड अगर आप ये दोनों अप्रोचेस बताएंगे तो इंटरव्यूअर पे एक अच्छा इफेक्ट पड़ेगा कि आपको एक पता है कि ब्रूट फोर्स अप्रोच क्या है एंड बेटर अप्रोच भी पता है। इससे क्या होगा कि ऐसा नहीं लगेगा कि आपने पहले क्वेश्चन कर रखा था एंड आपने थोड़ा सा ये याद कर रखा है क्वेश्चन, या फिर रटना वाली बात, उसको ऐसा नहीं फील होगा कि आपने रट रखा है क्वेश्चन, क्योंकि आपने पहले क्या सोचा, ब्रूट फोर्स अप्रोच सोची एंड देन यू हैव गॉट दैट बेटर अप्रोच ऑल्सो। ओके, सो इसकी बेटर अप्रोच क्या होगी डिस्कस करते हैं थोड़ा सा। अच्छा, हमारे पास यहाँ पे पी वन पॉइंटर है और यहाँ पर एक पी टू पॉइंटर हम रखेंगे। नाउ वी विल कंपेयर दीज बोथ टू पॉइंटर्स, कि इन दोनों में से कौन सा छोटा पॉइंटर है। और हम यहाँ पर ना एक लिंक लिस्ट में अप्रोच यूज करते हैं, दैट इज डमी अप्रोच। हम एक डमी पॉइंटर लेते हैं, हम यहाँ पे डमी पॉइंटर लेते हैं और अब क्या करते हैं, दोनों में से जो भी छोटा होता है उस नोड का एड्रेस डमी के नेक्स्ट से कनेक्ट कर देते हैं। तो मैंने यहाँ पर अभी टू छोटा था तो मैंने टू को कनेक्ट कर दिया एंड आई हैव जस्ट मूव पी वन ओवर हियर। मैंने नई नोड नहीं क्रिएट करके, आई हैव नॉट क्रिएटेड अ न्यू नोड, आई हैव जस्ट कनेक्टेड दिस नोड विद द डमी एंड नाउ वी हैव टू आल्सो मूव द डमी पार्ट। ओके, सो वी आर डिस्कसिंग इट वेरी फास्ट, ओके, बिकॉज इट इज आल्सो अ इजी क्वेश्चन। सो देन वी विल टेक पी वन एंड पी टू पॉइंटर्स। अब हमने यहाँ पे लिया पी वन और पी टू पॉइंटर्स, फिर से लिया, अब क्या करना है हमें, फिर से कंपेयर करना, देन वी हैव टू कंपेयर इट, वी आर कंपेयरिंग इट, पी वन और पी टू में से कौन सा छोटा है। नाउ पी टू इज स्मॉलर, सो हम यहाँ पर पी टू को कनेक्ट कर देंगे और जिस नोट्स को हमने उठाया है उसी को नोट को आगे बढ़ा देंगे। उसके बाद देन वी हैव पी वन एंड पी टू पॉइंटर ओवर ए हेयर ऑल्सो। अब इन दोनों को फिर से कंपेयर करा जाएगा। नाउ पी टू स्मॉलर, तो हम यहाँ पर फाइव को कनेक्ट कर देंगे और डमी को आगे बढ़ा देंगे और जहां से हमने नोट उठाया वहां से जाए चले जाएंगे। दोबारा से हमने देखा पी वन एंड पी टू अगर सेम है तो कोई सा भी पॉइंटर उठाया जा सकता है। जैसे हमने पी वन पॉइंटर से उठा लिया एंड उसको आगे बढ़ा दिया। अब इन दोनों में से कौन सा छोटा है, फिर एक सिक्स छोटा होगा, सिक्स को इससे कनेक्ट कर देंगे एंड सो ऑन, कुछ इस तरीके से करेंगे। अब देखो क्या होगा कि यहाँ पर सेवन और एट भी कनेक्ट हो जाएगा, सेवन भी कनेक्ट हो जाएगा और एट भी कनेक्ट हो जाएगा एंड उसके बाद क्या होगा, पी टू आगे बढ़ जाएगा और पी टू कहाँ पहुंच जाएगा, नल पे पहुंच जाएगा। आफ्टर दिस, जब ये नल पे पहुंच जाएगा, जब ये पूरा का पूरा नल पे पहुंच जाएगा, तब क्या होगा, हमारा पी वन जो होगा वो यहाँ पर होगा। अब हमें इसमें यहाँ पर क्या केस लिखना है कि अगर हमारा एक जो पॉइंटर है, एक पॉइंटर जो कि नल पे पहुंच चुका है, तो हम दूसरे वाले को यहाँ से डायरेक्ट कनेक्ट कर दें, यहाँ से हम डायरेक्ट कनेक्ट कर दें किसको, इस वाले पी वन पॉइंटर को। जब पी वन कनेक्ट करेंगे हम यहाँ से, तो क्या होगा, पी वन के साथ साथ यहाँ पे पी टू अपने आप या आगे वाली लिंक्स पूरी की पूरी कनेक्ट हो जाएंगे, तो टेन एंड ट्वेल्व आर ऑटोमेटिकली कनेक्टेड। सो हमें इन चीजों का ध्यान रखना है यहाँ पर जब हम इसको कुछ इस तरीके से करेंगे, और इसकी जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी वो हो जाएगी ओ ऑफ एन, क्योंकि हमने एक एक बार ट्रैवल करा सरफेस में। आई होप यू ऑल गॉट दिस अप्रोच। ओके, किस किस को ये अप्रोच बहुत अच्छे समझ आ गई, प्लीज बताइए द चैट में। आई वांट एवरीवन टू बी वेरी एक्टिव इन द चैट, प्लीज टेल मी दैट थिंग, इज इट क्लियर टू यू ऑल और नॉट। Anyone from you wants to write the pseudo code of this? Anyone wants me to write the pseudo code of this problem? Anyone of you? Yes, sir, let's write the pseudo code of this also. Okay. Okay. So firstly, we will assign three pointers. So firstly, we will make a dummy node. So dummy node will be, we will make a dummy node over here. That is minus one. Okay. So and then we will make two pointers, that is pointer one equals to, it will be on head one, then we have a pointer two that will be on a head two. Okay, we will do this. Okay, so then we have two pointers. Okay, we will write some code like this: while pointer one not equals to null and end pointer 2 not equals, because we don't any pointer to be null, we don't want any pointer to be null, hum nahi chahte ki ek bhi pointer null ho, agar ek bhi pointer null hoga to baaki linked list ko directly connect kar denge, theek hai। to ab humne compare kara, if pointer 1 dot data ya fir kuch bhi jo bhi val wagera kuch bhi aise bolte hain hum, data bolte hain usko, is less than pointer 2 dot data, pointer 2 dot data, if this condition is there, so what we have to do is, we have a dummy ke next se, dummy ke next se hume kisko connect karna hai, pointer one ko, pointer one ko connect karna hai, uske baad hume kya karna hai, har baar dummy to aage badhega hi, but is case mein sabse uske baad kya hone wala hai, ki pointer one ko hume aage badhana hai, pointer one equals to pointer one dot next, pointer one dot next, iske baad hume pointer one ko pointer one ke next badhana hai,
एल्स अगर ऐसा नहीं है, देखिएगा बहुत ध्यान से समझिएगा, अगर ऐसा नहीं है तो हमें किसको कनेक्ट करना है डमी के साथ, तो व्हाट वी हैव टू कनेक्ट इज डमी टू पॉइंटर टू डॉट नेक्स्ट, पॉइंटर टू डॉट नेक्स्ट, पॉइंटर टू के पॉइंटर टू से कनेक्ट करना है। उसके बाद सिमिलरली पॉइंटर टू को भी आगे बढ़ा देना, तो पॉइंटर टू इक्वल्स टू पॉइंटर टू डॉट नेक्स्ट, पॉइंटर टू के और पॉइंटर टू के नेक्स्ट पे भेज देना। इसके बाद क्या होगा, अब ऑब्वियसली देखो हमने ना डमी को आगे नहीं बढ़ाया, तो वी विल ऑल्सो इंक्रीज द डमी, डमी इक्वल्स टू डमी डॉट नेक्स्ट, सो वी विल जस्ट गो अहेड विद डमी डॉट नेक्स्ट। ओके सो वी विल डू दिस लाइन। ओके सो हम कुछ इस तरीके से करेंगे। अब लास्ट में क्या होगा, लास्ट में व्हाट वी विल डू इज हम चेक करेंगे कि किस पॉइंटर की वजह से ये लूप रुका है। एनीवन इफ एनी पॉइंटर गोज टू नल देन दिस लूप विल बी स्टॉप, सो वी विल चेक कि ये किस पॉइंटर की वजह से रुका है। सो मैं यहां पे लिखूंगा इफ अगर पॉइंटर 1 इक्वल्स टू नल है, इट मींस दैट मींस कि व्हाट दैट मींस इज कि पॉइंटर 1 जो है वो नल हो चुका था, मतलब इसका मतलब है कि कुछ नोड्स बची होंगी शायद हमारे पास किसमें, पॉइंटर 2 में, तो हम डमी का नेक्स्ट किससे कनेक्ट कर देंगे, पॉइंटर 2 से। else इसका मतलब अगर पॉइंटर 1 की वजह से नहीं हुआ तो पॉइंटर 2 की वजह से हुआ, then what we will do is dummy dot next would be pointer 1, then the dummy dot next will be pointer 1। okay so कुछ इस तरीके से। अब क्या होगा देखो, जब हम कुछ इस तरीके से लिंक लिस्ट बना चुके होंगे और हमारा डमी कुछ यहाँ होगा, हमने ना एक चीज मिस कर दी क्या, कि डमी जो था वो यहाँ था लास्ट पे या कहीं बीच में होगा, बट हमें ये वाला पॉइंटर चाहिए था, तो हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आंसर भी एक वेरिएबल बनाना पड़ेगा जहां पर हम डमी की वैल्यू स्टोर करके रखेंगे। अब इनिशियली डमी की वैल्यू जो -1 थी जो सिर्फ हमने रेफरेंस के लिए लिया था, तो यहाँ से जो आपको रिटर्न करना पड़ेगा वो आंसर डॉट नेक्स्ट होगा। सो व्हाट यू हैव टू रिटर्न फ्रॉम हियर इज आंसर डॉट नेक्स्ट। आंसर डॉट नेक्स्ट जब आप रिटर्न करेंगे यहाँ से तो क्या होगा, ये वाला पार्ट रिटर्न होगा, और ये वाला पार्ट रिटर्न होने के बाद देन यू विल गेट ऑल द सॉर्टेड लिंक लिस्ट, तो आपके पास सॉर्टेड लिंक लिस्ट हो जाएगा, और इसकी जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी वो होगी ओ ऑफ एन प्लस एम एक बार ट्रावर्सल, और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी ओ ऑफ 1 बिकॉज वी डोंट हैव यूज एनी स्पेस, वी हैव जस्ट यूज दिस, हम पुरानी नोड्स को हमने यूज करा और उसको बस कनेक्शन चेंज कर दिया, कुछ इस टाइप से हमने करा। Even this topic is linked list. If you are not getting that, you can see the video from पीछे से आप देख सकते हैं, around 1 hour पहले उसे देख सकते हैं, तो आपको समझ आ जाएगा। Okay, is this clear to you all or not? Please tell me in the chat section. Is this clear to you all or not? Please tell me in the chat section. Please go and try this code. Okay. Please go and try this code. So currently it is 12:17. So just try this code. I will be right back at 12:22. Okay. So I will be right back at 12:22. Please do dry run of this code and go for this code. Okay.
So, is it now clear to you all or not? Please tell me in the chat section. Please tell me in the chat section, is this very much clear to you all or not? Okay, so you have done the dry run part. You have done the dry run part or not? Please tell me. Okay, so let's have a quick review. Okay. Okay. So firstly, let's understand the question. Let's go on the previous slide. Let's go on the previous slide. What is the previous slide? Okay. Let's first understand the question. Okay, a little bit. I'm summarizing it for you all. Okay. So basically, we have got two sorted list. Okay, two sorted linked list. We have only get that head of these problems. Okay. So firstly, we have discussed about the brute force approach. What is that brute force approach? What we can do is we will connect these both two linked list, and then we will apply merge sort over this. Okay. So what is the time complexity over the merge sort? That is n log n. So the time complexity of these two linked list will be n plus m of log of n, log of n plus m, and the time complexity of this brute force approach is this. Okay, so ये वाली जो time complexity हमने use करी, तो इससे better एक time complexity हम use कर सकते हैं, that is O of n m. तो इसके जो approach थी वो क्या थी basically, कि हम एक pointer यहाँ पे रखेंगे p1, and then we will put second pointer over here. तो हम ये दो pointers रखेंगे and we will make a dummy pointer. हम एक dummy pointer बनाएंगे जो हमारी basically जो answer array list, जो answer linked list होने वाली है, उसका reference होगा. Okay. तो आंसर लिंक लिस्ट होने वाली उसका रेफरेंस होगा. नाउ व्हाट वी विल डू इज बेसिकली द अप्रोच वाज कि हम दोनों को फाइंड आउट करेंगे कि दोनों में से कौन सा छोटा नोड है. जो भी छोटा नोड होगा उसको हम कनेक्ट कर देंगे डमी के नेक्स्ट के साथ. लेट्स से यहां पर जो छोटा नोड था वो 2 था, तो हमने कनेक्ट कर दिया आंसर को नेक्स्ट, आंसर के नेक्स्ट को किसके साथ, 2 के साथ. अब जहां से हमने पॉइंट उठाया था वहीं से उसी नोड को हमने आगे भी बढ़ा दिया. आगे बढ़ाने के बाद क्या हुआ, p1 यहां पे पहुंच गया. नाउ वी हैव जस्ट कंपेयर दीस टू आल्सो. अब हमने यहाँ पर इन दोनों को कंपेयर करा. कंपेयर करने के बाद वी हैव फाउंड आउट कि अब P2 छोटा है, तो हमने अब डमी को आगे बढ़ा ही दिया था हमने साथ साथ. तो डमी के बाद हमने डमी के नेक्स्ट को कहाँ पे डाल दिया, 4 पे डाल दिया. अब जहां से नोड उठाया था वहां से उस वाले पॉइंटर को आगे बढ़ाना ही था, तो उसको बढ़ा दिया. इस तरीके से हम कंपेयर करते जाते और क्या होता, अल्टीमेटली हमारे पास जो लिंक्ड लिस्ट बनती वो सॉर्टेड ऑर्डर में ही बनती. ठीक है, तो कुछ इस टाइप की अप्रोच थी. उसके बाद हमने लिखा इसका सूडो कोड. देन वी हैव रिटन द सूडो कोड फॉर दिस प्रॉब्लम. तो कुछ सोडो कोड इस तरीके से था. फर्स्ट वी हैव डन कि हमने डमी नोड बनाया जिसको हम -1 से इनिशियलाइज करा. -1 इज जस्ट फॉर रेफरेंस, कि हमने एक रेफरेंस क्रिएट करा कि यहां से हम स्टार्ट करने वाले हैं अपने लिंक्ड लिस्ट में. अब क्या करा हमने, पॉइंटर 1 एक पॉइंटर बनाया, पॉइंटर 1 हेड पे, पॉइंटर 2 भी हेड पे, और डमी के साथ काम करा. अब हमने कंडीशन लिखी दैट व्हाइल पॉइंटर 1 नॉट इक्वल्स टू नल एंड एंड, वी हैव जस्ट पुट इट एंड एंड ओवर हियर. बिकॉज़ अगर एक भी पॉइंटर नल पे हो गया, इसका मतलब एक लिंक्ड लिस्ट के अंदर से डेटा खत्म हो गए हैं. And now the remaining part of the second linked list, whichever it is a one or it is a second. So, जो भी linked list अब बची है, उसको directly connect करा जा सकता है answer linked list के साथ. Okay. So that's why we have put in and over here. Okay. So what we are doing is if pointer one is not equal to null, then we are running that code and we are also checking that pointer two is also not equal to null. So first we have checked the pointer one data. If the pointer one data is less than pointer two dot data, if that data is less than. Okay, so now we have to connect the dummy to the pointer one because pointer one data is less than pointer two. Now we are moving that pointer one data towards the next. Okay, else if the pointer one data is not less than pointer two, then what we have to do is we have to join the dummy dot next with the pointer two. We have joined the dummy dot next with pointer two. We have to put next over here also. Over next over here also. Okay, then what will happen is. Then what is going to happen that then we are also increasing the pointer two because we have taken the pointer from the pointer two. अब जब हमने pointers को connect कर दिया है तब हमें क्या करना पड़ेगा, then we have to go for dummy dot next. तब हमें dummy को भी आगे बढ़ाना पड़ेगा. जब हमने ये सारा काम करा अब क्या होगा, किसी एक pointer की वजह से what is going to happen now, किसी एक pointer की वजह से क्या होगा कि कोई सा हमारा जो node होगा वो null पे चला जाएगा, कोई ये loop रुक जाएगा. अब हमें वो find out करना है last में. If pointer one equals to that means some points, some nodes should be left in pointer two.
अगर पॉइंटर टू में कुछ बच गया होगा तो हम डमी डॉट नेक्स्ट से पॉइंटर टू को कनेक्ट कर देंगे। इस तरीके से क्या होगा, आगे जाकर वो सॉर्टेड ऑर्डर में कनेक्ट हो जाएगी। और अगर ऐसा नहीं है तो इसका मतलब पॉइंटर टू की वजह से होगा, तो हम पॉइंटर वन को कनेक्ट करते हैं। और उसके बाद वी हैव फाइंड आउट दैट डमी यहाँ पर वहीं पहुंच जाएगा, तो हमें डमी को, डमी का जो इनिशियल पॉइंट था उसको सेव करके रखना था। तो मैंने पहले ही कोड रन से पहले आंसर को इसमें स्टोर कर लिया, डमी में स्टोर कर लिया, एंड देन वी हैव पोस्ट ओवर आंसर डॉट नेक्स्ट। तो इस तरीके से हमें पूरी पूरी लिंक लिस्ट सॉर्टेड मिल गई। इन व्हाट टाइम, इन ओ ऑफ एन प्लस एम ओनली, जस्ट इन ओ ऑफ एन प्लस एम, और इसमें जो स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी लगी वो ओ ऑफ वन लगी। सो दिस इज हाउ वी हैव डन दिस। ओके, इज इट नाउ क्लियर और नॉट, प्लीज टेल मी इन द चैट सेक्शन, इज इट नाउ क्लियर और नॉट, is it now clear or not, please tell me in the chat section. Please tell me in the chat section, is this clear now? I'm waiting for your responses. Please tell me in the chat section, is this clear to you all or not? Is this clear to you all or not? Please tell me in the chat section. I'm waiting for your responses. Okay, so let's start with today's last question. Okay. So today we are discussing about the for the last question. Today let's discuss something about binary search. Anyone of you know what is binary search? We'll discuss this question, search in a rotated sorted array. Okay, anyone of you know what is binary search? Binary search. Anyone of you know what is binary search? Yes, sir. Please tell me. Yes, very good, Palak. Very good, Rakku also. Okay, so binary search is basically, is also algorithm. Like recursion, it is also algorithm. In which generally to find something in an array is O of n. It takes O of n time. Now, if the array is sorted, first condition to apply binary search is array should be sorted. If the array is sorted, then we can apply binary search, and the time complexity of binary search is O of log n. That is O of log n. Time complexity for binary search is O of log n. So it is like that. Okay. So basically, binary search is an algorithm through which we can find elements in O of log n time in a sorted array. So what is the basic principle of binary search? Let me discuss the basic principle. Then we will discuss a very important question of binary search, that is search in a rotated sorted array. Okay, so let's take a sorted array over here. Okay. Let's take an array 10, then 20, then 30, then 40, then we have 50, 60, 70, and 80. Let's take this array. Okay, so we have this array. Okay, now now we have to find a value key, a key. We have to, let's assume that we have to find the 70 value. Okay, first let's put the indexes over this 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7. Okay, so these are the indexes. Now we have to find the index of 70. Okay, the value 70 index. Now, how can we find it using binary search? Okay, so the basically the binary search concept is that we should take firstly the start pointer from the start of the array, then we have to put an end pointer over the last of the array, and now we have to, like, smaller the search area,
वी हैव टू लाइक कम लाइक स्मॉल इन द सर्च एरिया. कि हमें करना क्या होता है, हम अभी अभी हमें देखिए क्या करना है. अभी हमें ओ ऑफ एन, सेवन एलिमेंट्स, एट एलिमेंट्स जितने भी हैं यहाँ पर, उन सब में सर्च करना है. बट बाइनरी सर्च का जनरल सा कॉन्सेप्ट होता है कि आप सर्च एरिया को बहुत छोटा छोटा करते जाइए, आधा आधा करते जाइए, कुछ इस टाइप से. अब क्या होता है देखो, बट वी हैव टू फाइंड इज, हम फाइंड आउट करते हैं कि हमारा मिड पॉइंटर क्या है. तो सबसे पहले हम मिड फाइंड आउट करते हैं. मिड कैसे फाइंड आउट करेंगे, स्टार्ट प्लस एन डिवाइड बाई टू, वट इज गोइंग टू बी दैट आउटपुट, जीरो प्लस सेवन डिवाइड बाई टू, दैट विल बी थ्री. ओके, सो हम यहाँ पर एक मिड पॉइंटर रखते हैं एंड देन वी चेक कि अगर मिड पॉइंटर मेरा यहाँ है तो अब जो मेरा 70 है वो किस साइड मिलेगा. Obviously, if it is a sorted array, तो हमें ये जो mid है, उसके बाद अगर mid छोटा है किससे, हमारे k की value से, then we will surely find it on the right side of the array. तो हमें यहाँ पर क्या ढूंढने की जरूरत है 70 को, क्या कभी भी मुझे sorted array में क्या यहाँ पर कभी भी मेरे को 70 मिलेगा, नहीं मिलेगा. I would say you that हमें कभी भी नहीं मिलेगा. हमें कहाँ मिलेगा, ये हमेशा right hand side में मिलेगा, एक side पर मिलेगा. So what we will do is we will just put start over here. Now our starting point is here. Okay. Now our starting point is here. Now we will find one more time the middle element. 7 plus 4 is 11. Now 7 plus 4 is 11. 11 by 2 is 5. So अब हम यहाँ आ गए. अब हमारा mid point ये. Now we will see कि ये वाला part भी एक sorted part है, ये वाला part भी sorted part है. अब 60 से क्योंकि बड़ा है 70. 60 से क्योंकि बड़ा है 70. Now what will happen? कि हमें mid के बाद ही इस वाले राइट पार्ट ऑफ द एरे में, राइट पार्ट ऑफ द एरे में किसकी मिलने की उम्मीद है, स्टार्ट की. तो हम अब हम क्या करेंगे 70 की, तो हम क्या करेंगे फिर से मिड प्लस 1 पे स्टार्ट को रख देंगे, मिड प्लस 1 पे ही स्टार्ट को दोबारा से रख देंगे. अब क्या होगा देखिए, अब क्या होगा कि हमने दोबारा से 70 80, अब हमारे दो पॉइंटर्स यहां पे आ गए हैं, 6 प्लस 7 दैट इज 6. अब दोबारा से हम मिड आउट फाइंड आउट करेंगे, 6 प्लस 7 इज 13 बाय 2 दैट इज 6. हमारा मिड क्या आया, 6 आया. अब हमारा मिड यहां पर आ गया. अब देखिए क्योंकि हमारा मिड यहाँ पर आ गया एंड मिड इज 70, सो हमने ये फाइंड आउट कर लिया कि हमारा मिड कहाँ है. तो ये जो अप्रोच हुई हमारी बेसिकली किसमें हुई, ओ ऑफ लॉग एन मिन, लॉग एन इज द साइज ऑफ द एरे. सो दिस इज द बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ बाइनरी सर्च. ओके, सो ये तो बाइनरी सर्च का बहुत बेसिक सा कॉन्सेप्ट था. नाउ लेट्स इंट्रोड्यूस समथिंग कॉल्ड रोटेटेड सॉर्टेड एरे. ओके, सो दिस इज लाइक द फेवरेट क्वेश्चन ऑफ इंटरव्यूअर्स. दिस इज वेरी मच आस्क्ड इन फ्लिपकार्ट. सो ये बहुत बार फ्लिपकार्ट में आपसे पूछा गया है, ये क्वेश्चन काफी पॉपुलर क्वेश्चन है. एंड फ्लिपकार्ट गिव्स यू अराउंड 35 लाख पैकेज, 35 एलपीए पैकेज. ओके, सो ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है उस केस में. ओके, बड़ी बड़ी प्रोडक्ट बेस्ड कंपनीज ये क्वेश्चन पूछती है. सो फर्स्ट लेट्स अंडरस्टैंड व्हाट इज अ रोटेटेड सॉर्टेड एरे. रोटेटेड सॉर्टेड एरे, लेट्स अंडरस्टैंड अबाउट दिस रोटेटेड सॉर्टेड एरे. ओके, लेट्स से दिस इज अ सॉर्टेड एरे 10 20 then we have 30 40 50 60 70 80. okay, let's say this is a sorted array and now it is gone through three rotations. okay, now these all three numbers are just at the back of this. okay, 40 50 60 70 80 and these three numbers are rotated 10 20 30. okay, so basically this is a rotated sorted array. okay, this is a rotated sorted array, RSA. So we can also apply binary search in this array. Okay. Okay. Is this clear? Why? What is the rotated sorted array? What is rotated sorted array? Is it very clear to you all or not? Is it clear to you all or not? Please tell me in the chat section, is it clear to you all or not? Okay, so this is rotated sorted array. Now, if someone tells you, please find out something in this rotated sorted array. Let's say we have to find 20 over here. Okay, let's say we have to find K20 over here. How can we find this? Please, if you have any approach, you can tell me your approach. Okay. Okay. So this is a very tricky question. If you haven't done this question, so this can create a lot of problems. Please tell me if you have any approach of this question. Anyone is having any approach of this question?
हाउ टू अप्रोच दिस काइंड ऑफ क्वेश्चन. So I think nobody knows about this. Okay, so what we will do is in this question, okay, first I will tell you the approach, then I will give you some time to write the code of this problem, and then we will write the pseudo code for this. Okay, first we put the start pointer over here, over the start, and then we have put end pointer over. Please listen to me very carefully. I am going to give you a very, very good approach that you all will remember. Okay. So this approach you all will remember. Okay. And the reason behind the working of the approach is also there in this approach. Okay. Firstly, let's mark the indexes 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Let me rub this so that no one is confused from this. Okay. And now I'm just putting over k equals to 20. We have to find 20. Okay. So first thing is we will find the mid. Okay. How to find the mid? Start plus end divided by 2. Okay. What is that? Start 0 plus 7 divided by 2. That is 3. Okay. अब देखो हम ना 3 पे पहुंच जाएंगे. यहां पर 3 पे हम पहुंच गए हैं. And this is our mid. Okay. This is our mid. Please listen to me very carefully while I'm doing this code. So, यहां पर ना देखो दो रीजन बनेंगे. दिस विल क्रिएट टू रीजन. दिस इज द फर्स्ट रीजन एंड दिस इज द सेकेंड रीजन. प्लीज अंडरस्टैंड इट वेरी केयरफुली. ये फर्स्ट रीजन है, ये सेकेंड रीजन है. ठीक है, यहाँ पे दो रीजन क्रिएट हो जाएंगे जब भी हम बाइनरी सर्च कर रहे होंगे, जैसे ही हमने मिड बनाया. अब ना इसमें से एक रीजन जो होगा, प्लीज ट्राई टू लिसन दिस वेरी केयरफुली, दैट इसमें से एक रीजन जो होगा वो हमेशा सॉर्टेड होगा. One of the region in these two regions will always be a sorted region. Okay, is this clear to you all or not? Please tell me in the chat section. कि जब भी हम एक mid pointer निकालेंगे तो क्या होगा कि यहाँ पर दो regions बनेंगे, एक जो sorted होगा, एक जो sorted नहीं होगा. देखिए ये first और second session बने. अब हमें ये find out करना है. Firstly we have to identify that which region is sorted or not. Okay, firstly we have to find out that which region is sorted. Okay, so फर्स्टली मैंने फाइंड आउट करा. अब फाइंड आउट कैसे करेंगे कि ये एक रीजन सॉर्टेड है कि नहीं. अगर फर्स्ट रीजन को हम सॉर्टेड प्रूव करना चाहते हैं तो फर्स्ट रीजन सॉर्टेड कैसे होगा. इफ स्टार्ट स्टार्ट इज लेस देन और इक्वल्स टू मिड. अगर स्टार्ट का जो एलिमेंट है वो छोटा हुआ किससे, मिड से, तो इसका मतलब फर्स्ट रीजन सॉर्टेड है. अगर मिड का एलिमेंट छोटा हुआ किससे, एंड से, इसका मतलब सेकेंड रीजन सॉर्टेड है. देखो मैं लिखता हूं यहाँ पर, इफ स्टार्ट इज लेस देन एंड सॉरी मिड, तो इसका मतलब फर्स्ट रीजन सॉर्टेड है. फर्स्ट रीजन सॉर्टेड है. ओके, अगर मैंने बोला कि मिड मिड इज लेस देन एंड, तो इसका मतलब सेकंड रीजन सॉर्टेड है. बट अगर हम ध्यान से देखें तो यहां पर फर्स्ट रीजन ही सॉर्टेड है, 40 लेस देन 70. ओके, 40 इज लेस देन 70, बट अगर यहां पे देखेंगे 70 इज नॉट लेस देन 30. ओके, सेकंड रीजन सॉर्टेड नहीं है. और यहां पे देख भी सकते हैं आपकी फर्स्ट रीजन इज सॉर्टेड. फर्स्ट रीजन इज सॉर्टेड. सो वी हैव कंक्लूडेड दैट फर्स्ट रीजन इज सॉर्टेड. अगर फर्स्ट रीजन सॉर्टेड है, बहुत ध्यान से सुनिएगा इस बात को, अगर फर्स्ट रीजन सॉर्टेड है इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि वी कैन जज दिस सेशन, वी कैन जज दिस रीजन. हम इस रीजन को अब जज कर सकते हैं कि इसमें हमारी वैल्यू मिलेगी या नहीं. वी कैन जज दिस रीजन दैट वी विल गेट द वैल्यू ओवर दिस और नॉट. हमें ये पता चल जाएगा कि हम इस रीजन में हमारा जो आंसर है वो होगा या नहीं. हमें ये चीज बिल्कुल गारंटेडली पता लग जाएगी, क्योंकि हमें पता है कि हमारे को इनिशियल वैल्यू पता है क्योंकि सॉर्टेड है. अब हमें पता है कि हमारा 20 इस वाले रीजन में नहीं है. नाउ व्हाट वी विल डू इज कि हम अपना रीजन को शिफ्ट कर देंगे टुवर्ड्स मिड प्लस वन. अब हम इस सेकेंड रीजन में ढूंढने की कोशिश करेंगे ऑब्वियसली, क्योंकि हमें पता है कि यहाँ पर हमारे पास नहीं है चीजें. तो हम क्या करेंगे, सेकेंड रीजन में इस चीज को फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे. Now we will try to find out this. अब यहां पर मिड था तो यहां पे स्टार्ट आ गया. ओके, अब हमारा रीजन देखो इतना हो गया करीब करीब. अब हमारा रीजन कुछ इतना हो गया. ठीक है, अब हमारा रीजन जब इतना हो गया है तो now what we will do is we will surely find, दोबारा से हम find out करेंगे कि हमारा sorted region कौन सा. पहले सबसे पहले mid find out करेंगे. So mid is 7 plus 4, 7 plus 4 that is 11, 11 by 2 is 10.
11 बाय 2 इज 5, ओके, सो नाउ दिस इज आवर मिड, सो अब ये हमारा मिड है। अब अगर हम ध्यान से देखें तो हमें सबसे पहला काम क्या था कि दोनों रीजंस में से वी हैव टू फाइंड आउट कि हमारा सॉर्टेड रीजन कौन सा है। तो सॉर्टेड रीजन कौन सा है, स्टार्ट इज लेस देन मिड, 80 इज लेस देन मिड, नो, सो ये रीजन तो सॉर्टेड नहीं है, इसका मतलब कौन सा सॉर्टेड होगा, ये देखो ये वाला रीजन सॉर्टेड है, तो ये वाला रीजन सॉर्टेड है, देखो 10 इज लेस देन 30, सो दिस रीजन इज सॉर्टेड, सो सी कि ये वाला रीजन अब हमारा सॉर्टेड है, तो हम इस रीजन को अब जज कर सकते हैं, जो हमारा सॉर्टेड रीजन होगा हम उसी को जज कर सकते हैं कि उसमें हमारी वैल्यू है कि नहीं। अब देखो वी हैव व्हाट वी हैव फाउंड इट कि हमारा वैल्यू इसमें ही होगी, तो दोबारा से हमें किसको मूव करना है, हमें स्टार्ट को ही दोबारा से मूव करना है इस रीजन के अंदर। अब हमने स्टार्ट को यहाँ डाल दिया, हमने फाइंड आउट करा कि हमारा स्टार्ट भी यही है, अब हमने स्टार्ट में आ गया, बट अब क्या करना पड़ेगा, अब दोबारा से हमें मिड फाइंड आउट करना पड़ेगा, तो मिड फाइंड आउट करते हैं, मिड क्या होगा हमारा 13, 13 बाय 2 इज 6, हमारा मिड यहाँ पर आ गया, एंड अगर मिड यहाँ पर आ गया है तो हमारे को 20 मिल गया, सो दिस इज हाउ वी हैव फाइंड आउट मिड, ओके, इज द अप्रोच वेरी मच क्लियर टू यू ऑल, प्लीज जस्ट टेल मी, दिस इज द लास्ट क्वेश्चन, प्लीज बी एक्टिव इन द लास्ट क्वेश्चन, ओके, इज द अप्रोच क्लियर टू यू ऑल और नॉट, आई नो द कोड इज लिटिल बिट ट्रिकी बट डू यू ऑल अंडरस्टैंड द अप्रोच, प्लीज टेल मी इन द चैट सेक्शन, आई एम वॉचिंग योर चैट्स, दिस इज टुडेज लास्ट क्वेश्चन, okay, do you all understand this? Yes, I am going to explain the code, I will write the pseudo code, okay, do you understand why it is working? Dekho steps kya, first step is I am writing the like flow of the code, first we have to find the mid, then we have to find sorted region, then we have to find the sorted region, okay, then we have to find the sorted region, third thing, now we have to judge the sorted region ki usme hamara jo target element hai wo hoga ki nahi, and judge karne ke baad kya karenge, fourth point is move to that region jahan par hamara value hame present mil sakti hai, hame kuch is tarike se ye cheez dekhni hai, ठीक है, सबसे पहले आप मिड निकालिए, मिड निकालने के बाद सॉर्टेड रीजन आइडेंटिफाई करिए, उसके बाद जज करिए सॉर्टेड रीजन को, क्या उसमें हमारी वैल्यू है कि नहीं, और जब हमें पता चल जाए कि लेट्स से अगर उस वाले रीजन में वैल्यू है सॉर्टेड में, तो आपको क्या करना है, उस वाले रीजन की तरफ मूव करना है, नहीं तो आपको उसमें सर्च नहीं करना, दूसरे वाले पार्ट में सर्च करना, ठीक है, कुछ इस तरीके से हमारी अप्रोच है, आई एम गिविंग यू 5 मिनट्स, ठीक है, जस्ट गो एंड ट्राई टू डू दिस कोड, ट्राई करिए इस कोड को करने का, अभी मैं आऊंगा और अच्छे से इस कोड को करूंगा, technical it is very easy to find the number of iteration in this code, you just have to travel like this, okay, when you were got something that ki yahan se hum jaate jaate kuch bade elements mil rahe 40 50 60 70 80 ke baad kya hua ki hame ekdam se 10 mila, to 10 kya hai matlab yahan par kuch ek galat behavior dikha raha hai sorted array ke andar, to ab jab yahan par pahunch gaye hain aapko ek galat behavior pata lag gaya to aap isko count kar sakte hain, and then you will get this, सर फर्स्ट वी विल फाइंड द एलिमेंट, इवन ट्राई दैट, ओके प्लीज ट्राई दिस, ओके करंटली इट इज लाइक इट इज 12:46 नाउ, सो जस्ट टेक 5 मिनट्स, ओके ट्राई इट फॉर 12:50, ओके देन वी विल स्टार्ट टू लाइक डू दैट कोड, ओके
Anyone of you is able to write this code? Please tell me in the chat section. Anyone of you is able to write this code? Anyone of you is able to write the pseudo code from this approach? So let's try. Let's do the pseudo code of this code approach. So firstly, we have to find the mid. Okay. While we will do like this, or we will firstly assign start variable with 0 and end with n minus 1. Also end to n minus 1. Okay. So I can write like this. While start is less than equals to end. Okay, so this is the while condition till we have to do this code. So the first step in the process is finding the mid. Int mid. Okay. Oh, I should remove that int part. What is that mid? How to find the mid? Mid is start plus end the whole divided by 2. So this is how we will get the mid. Okay. So now what we have to do is first is finding the mid, then second is find the sorted region. Find the sorted region. Sorted region. Okay, now we have to find the sorted region. What is that sorted region? So sorted region कैसे find out होगा? If I have just written if array of start is less than. So firstly, before putting that, first we have to check if the middle element is the element we are wanting. If array of mid, we have to write, basically these are all the indexes. If array of mid equals to k, that key, then we have to return the mid. Okay, so this is the first condition. If we got the element on the mid, then we will return the mid element. Okay. Else if we have to find the sorted region. Okay. Okay. Firstly, the condition would be array of start is less than equals to array of mid. If this is so, what it means? It means first part is sorted. It means first part is sorted. It means that first part is sorted. Okay. Then what we will do? Okay. Then what we will do? Okay. Else, in the else part, what it means? It means that the second part is sorted. Okay. One of the part is always sorted, and the second part is sorted. Okay. So we have identified the. Okay. So we have identified the second part is sorted also. So after finding is okay. So the next will be judge the sorted region. Okay, we have to judge the sorted region that if the k comes to our thing or not. Okay, so if the first part is sorted, then it will go in the first part, and then we have to check if array of start is less than equals to if array is okay. So then we have to put if array of start is less than equals to k and then we have to write if array of mid is greater than k, then what is that this condition that the first part
Now let's assume that this is the first part, this is the second part. Then our k is present in the first part. So what will what we will do? We'll do n equals to mid minus one. Mid minus one, or else. Else that means this is not in the first part, then we have to move the sorted region to the second part. Then we what we will do, start equals to mid plus one. Then we will do start equals to mid plus one. So this is how we will write for the first part is sorted. Similarly, we have to write for the second part of sorted also. So let's write it for second part also. So first we have to judge that the is the part present in there. So then we will write array of mid should be greater less than. Then we will write array of mid should be less than equals to k, and array of end should be greater than equals to k. If this is so, then the our k is present in the second part. So we have to move the start to mid plus one. Then we have to move start mid plus one. Else what we have to do is, else we have to, we know that this part does not contain our k, so we will move our end to mid plus one. End equals to mid minus one. Sorry. So this is how we will write the code. Okay, this is how we will write the code. Okay, so this will find out our k for this. Okay, so please try this code. Okay, I know bahut der ho gayi hai, I'm also taking the session for a long. Okay, so please have a like screenshot of this. If you have any question, you can. Okay, if you have any question, you can ask your questions. So let us talk a little bit about the CP. CP is basically competitive programming. So what is competitive programming? Let me introduce you something about that. So basically, agar hum bahut zyada optimizations ki taraf jaye, CP is something that is not for everyone. Okay, is not for everyone. Ki ye sabke liye nahi hai. Agar aap first second year mein hai, then you can go for that. सीपी आप सीपी कर सकते हैं, बट अगर आप सर फोर्थ ईयर में हैं तो मैं आपको सजेस्ट नहीं करूंगा कि आप सीपी स्टार्ट करिए अगर आप सीपी नहीं कर रहे हैं तो. इफ समवन इज फेसिंग इश्यूज विद डीएसए के डीएसए उनको बहुत हार्ड लगता है तो दे कैन ट्राई सीपी. आफ्टर डूइंग सीपी यू विल फाइंड आउट दैट डीएसए इज इजी. ओके, सो यू विल फाइंड आउट दैट डीपी इज इजी. आफ्टर डूइंग दिस यू विल फाइंड आउट दैट डीपी इज सीपी. आफ्टर डूइंग सीपी देन यू विल फाइंड आउट दैट डीएसए इज इजी. सो डीएसए हर किसी के लिए नहीं है. आप डीएस सीपी की जगह कुछ और चीजों को भी ट्राई कर सकते हैं, जैसे कि आप डेवलपमेंट की तरफ जा सकते हैं, डेटा साइंस की तरफ जा सकते हैं. देयर आर सो मेनी फील्ड्स. ओके, सो बेसिकली जो सीपी का पार्ट होता है उसमें हम कोड्स को और बहुत ज्यादा ऑप्टिमाइज कर देते हैं, बहुत ही ज्यादा ऑप्टिमाइज कर देते हैं. एंड वी जस्ट ट्राई टू मेक अवर कोड सो दैट दे वर्क इन ओ ऑफ वन, ओ ऑफ एन. जो एन स्क्वायर वाली अप्रोचेस होती है उनको हम बहुत ज्यादा, और इसके लिए हम बहुत सारा हमारा मैथ स्ट्रॉन्ग होना चाहिए. इसके लिए हमें जो बेसिक चीजें आनी चाहिए वो मैथ थ्योरी, गेम थ्योरी, ये सब चीजें आना चाहिए. एंड दीज टाइप्स ऑफ थिंग, ठीक है, आपके पास ये सब चीजें आपको आनी चाहिए. एंड आफ्टर दिस नोइंग दिस यू कैन ट्राई सीपी ऑल्सो. ओके, इफ यू वांट टू गो एंड ट्राई सीपी यू कैन ऑल्सो ट्राई सीपी. आई थिंक यू डोंट हैव एनी क्वेश्चंस नाउ, सो इफ यू हैव एनी क्वेश्चन यू कैन आस्क योर क्वेश्चंस. इफ यू डोंट हैव एनी क्वेश्चंस लेट मी जस्ट रैप अप एंड एंड दिस सेशन. ओके, इफ यू हैव एनी क्वेश्चन यू कैन आस्क योर क्वेश्चंस और आई जस्ट एंड दिस. ओके, आई एम वेटिंग फॉर यू ऑल. So 2 minutes, 2 or 3 minutes, I'm waiting for you all. 2-3 minutes, then I will. How much time it will take to learn DSA? Basically, it will generally it takes 3-4 months to learn DSA if you are very consistent and very like if you are doing good. Okay, it will take around 3-4 months. Okay, any one of you any question, you can ask your questions also. So you can leave the session if you want. Okay, if you have any question, you can ask your questions. If you have, what are the applications for the linked list and what is the difference between array and list? So basically linked list, like if you see linked list, तो बहुत बहुत ज़्यादा use होता है. जैसे कि मैंने कल भी बताया था आपको, like see कि हमारे पास जो browser होता है, अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ इसमें, तो हमारे पास browser में जो दो buttons होते हैं, let's say हमारे पास ये वाली चीज़ खुली हुई है और हमारे पास ये दो buttons, अगर इन दोनों buttons को आप देखें ध्यान से,
तो अगर इनकी जो इम्प्लीमेंटेशन है वो हमारी लिंक्ड लिस्ट के ऊपर करी गई है। ऑफ कोर्स यू हैव सीन दैट एप्स, हम देखते हैं बहुत सारे एप्स हमारे फोन में खुले होते हैं। बहुत सारे एप्स जब खुले होते हैं हमारे फोन में तो उनमें आप देखते होंगे कि वो बहुत सारे एप्स ओपन होते हैं, एंड समटाइम्स यू जस्ट पुक योर फोन एंड जस्ट डू, आप इस तरीके से कुछ हटा देते हैं अपने एप्स को। और इसके बाद क्या होता है कि इफ आई जस्ट रिमूव दिस, तो अब क्या होता है आप उसको देखते हैं तो आप जो उसको इधर उधर कर देते हैं और फिर कभी किसी ऐप पे ट्रांसफर हो जाते हैं। दीज आर ऑल इम्प्लीमेंटेड थ्रू लिंक लिस्ट। ओके, और एरे और लिस्ट के बीच में ये डिफरेंस होता है। एरे और लिंक लिस्ट के बीच में हम डिफरेंस पूछना चाह रहे हैं शायद, तो एरे और लिंक लिस्ट के बीच में अगर डिफरेंस की बात करें तो एरे जो होता है वो कॉन्टिन्यूस मेमोरी लेता है, बट लिंक लिस्ट एक कॉन्टिन्यूस मेमोरी नहीं लेता। ठीक है, इसके अलावा एरे जो होता है वो समटाइम्स इट इज नॉट मेमोरी एफिशियंट, बट लिंक लिस्ट इज ऑलवेज मेमोरी एफिशियंट अगर बात करें। अब डिपेंड करता है आपके यूज केस पे कि आपको क्या यूज करना चाहिए। अगर आपको बार बार डिलीशंस करने हैं तो आप लिंक लिस्ट का यूज करिए, अगर आपको बार बार डिलीशंस नहीं करने एंड बार बार चीजों को एक्सेस करना है तो आप क्या एरे का यूज कर सकते हैं। प्लेसमेंट के लिए डीएसए इंपॉर्टेंट है डेवलपमेंट, यू हैव टू डू बोथ, आपको दोनों करना पड़ेगा। इट इज नॉट दैट टाइम, पहले होता था टाइम डीएसए वर्सेस डेवलपमेंट, बट करंटली द टाइम इज डीएसए प्लस डेवलपमेंट। तो आपको ये दोनों चीजें करनी पड़ेगी इफ यू वॉन्ट अ गुड प्लेसमेंट। ओके, इफ यू वॉन्ट अ गुड प्लेसमेंट तो आपको ये दोनों चीजें करनी पड़ेगी। I think you don't have any questions now, so I'm leaving this. Okay, thanks to all. Okay.